गुड इवनिंग ऑल. अब आईएसएफ कन्वेनर सर सुरेंद्र सुता सर, को कन्वेनर संजना रेपाल मैम एंड अवर स्पीकर मिस्टर संदीप पाटिल सर एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स प्रेजेंट हियर. इट गिव्स मी एन इमेंस प्लेजर ऑन बिहाफ ऑफ आईटी स्टूडेंट फोरम टू एक्सटेंड अ वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू, अ वेरी बिग थैंक यू टू ऑल द टीचर्स एंड द रिस्पेक्टेड स्पीकर टू टेक टाइम ऑफ देयर बिजी स्केड्यूल एंड जॉइन अस हियर टुडे. I am Abhika Vartak and my friend Sejar Agarwal will be your host for today's webinar. In today's webinar, Introduction of Big Data Analytics, we will learn various aspects of big data, including the tools in big data, typical industrial project workflow, and much more. After this webinar, we will be able to have a clearer idea about big data and will be able to make a correct choice while selecting our elective subject or making a career choices ahead. Now, I request ITE convener Surendra Sutta sir to say a few words. Thank you, Nabika. Good afternoon to one and all present here. On behalf of ISF, that is the Institution of Electronics and Telecommunication Engineer Students Forum, I warmly welcome all of you on this webinar, Introduction to Big Data Analytics. We ISF at RJIT organizes various events technical events as well as non-technical events like workshop, seminars, industrial visit for benefits of students and faculties, okay, to bridge gap between industry and curriculum. Nowadays, company wants to make sure that their information system stay up to date with the rapidly growing technology. The emergence of new technologies, applications and network system make it hard to run the current business model and huge data types. And thus emerge various type of analytic tools like big data, which make this work easier by way of proper organization of data. Big data is all about analyzing different forms of data, structural data, semi-structural and unstructured. It is not about the procedure, creation or consumption of data. Today's eminent speaker for webinar is Mr. Sandeep Patil sir. He is a big data consultant and trainer. Thank you, sir, for accepting our invitation to be guest speaker for today's session. Before we begin the seminar, I would like to express my heartfelt gratitude to all of you who sincerely committed to this event to make it successful. This event would have been impossible without the support of each and every member present here. Thank you. Thank you, sir. Now, I would like to introduce our speaker, Mr. Sandeep Patil. He is a big data consultant at Technological Geeks located in Pune and has a YouTube channel with more than 18,000 subscribers. He has experience as a big as a Hadoop developer at Vinjit Technology Private Limited. Okay. Yeah. Hello everyone. Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Okay. So yeah, I missed some of the part because I was quite late. So sorry for that. यस सो बहुत सारे लोग दिख रहे हैं यहाँ पे, ज्वाइन किया है और या काफी बढ़िया है. सो जरा मैं इसे जस्ट गिव मी अ मिनट. ओके ओके सो काफी मतलब इंटरेस्टिंग लगता है, काफी मजेदार लगता है. सभी लोग आए हैं यहाँ पे एंड ऑल ऑफ यू आर इंटरेस्टेड इन बिग डेटा इट सीम्स. सो थैंक यू निविका फॉर इंट्रोड्यूसिंग मी. तो मेरा यूट्यूब चैनल वगैरह है, आप लोगों ने देखा भी होगा. सो विल स्टार्ट विथ आवर टुडेज डिस्कशन.
सो आज का डिस्कशन जो है हम इस तरीके से करने वाले हैं कि वी आर नॉट जस्ट गोइंग टू गो थ्रू दी थियोरेटिकल कंसेप्ट्स, मतलब चलो ठीक है थियोरेटिकल कंसेप्ट की बात है तो हम कहीं से सीख भी सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन इस फील्ड में, इस डोमेन में क्या क्या कंफ्यूजन है लोगों को, ओवरऑल क्या क्या हम बोल सकते हैं प्रॉब्लम्स, मतलब जो एक मिसकंसेप्शंस वगैरह भी होते हैं फील्ड रिलेटेड, सो उनको भी आज हम यहाँ पे एड्रेस करने वाले हैं. सो यस, वी विल स्टार्ट विथ आवर टुडेज सेशन. बिफोर दैट आई वुड लाइक टू थैंक एवरीवन. सो काफ़ी हेल्प वगैरह भी हुई मुझे एंड मतलब ये सब सेटअप वगैरह करने के लिए एंड ऑल. थैंक यू एवरीवन. सो या लेट्स जस्ट बिगिन विथ आवर डिस्कशन. उसके पहले जस्ट लेट मी स्टार्ट विद द प्रेजेंटेशन. ओके. Okay, just a minute guys. ठीक है चलो कोई बात नहीं. Okay, so शुरुआत करते हैं अपने डिस्कशन को रिलेटेड टू बिग डेटा. सो बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि एग्जैक्टली बिग डेटा क्या है, एग्जैक्टली डेटा साइंस क्या है, एंड हडूप एडमिनिस्ट्रेटर बोल के भी एक टर्म आ जाता है. तो मोस्टली हम सब कंफ्यूज हो जाते हैं कि एग्जैक्टली कौन सा करियर क्या है और किस फील्ड में हमें कौन सा काम करना है. तो हम क्या करेंगे, विल स्टार्ट विद द क्या बोलते हैं अपना, इन सब में जो डिस्टिंक्शन है, इन सब में जो डिफरेंस है, उससे हम आज शुरुआत करेंगे. ठीक है, तो शुरुआत करते हैं विद द क्या बोलते हैं अपने डेटा इंजीनियर की प्रोफाइल से. सो पहले उसके लिए मैं जरा क्या बोलते हैं अपना प्रेजेंटेशन स्टार्ट कर देता हूं अपना. एंड ओके, एक मिनट बस. ओके, ये चल तो नहीं रहा है. फाइन, यहां से एक जस्ट अ मिनट. हाँ गाइस, एक्चुअली सॉरी, आई एम ये जरा पंगा हो रहा है एक चीज में. Guys, just give us a minute. Because of some technical issues, we have some problem we are facing. Just give us a minute. We'll be resuming the session very soon. Just give us a minute.
ओके सो हम वापस आ गए हैं. एक्चुअली थोड़ा क्या बोलते हैं, जरा यूट्यूब के साइड में हम स्ट्रीम कर रहे थे तो जरा क्या बोलते हैं उस साइड में थोड़ा पंगा हो रहा था. लेकिन होपफुली आपके जो कमिटी मेंबर है उन्होंने मेरी काफी बढ़िया मदद की एंड नाउ वहाँ पे भी हो रहा है, यहाँ पे भी चल रहा है. तो या चलने देते हैं अपना, अभी सेशन आगे लेके जाते हैं थोड़ा. सो सबसे पहला जो अपना टॉपिक है या फिर ओवरऑल अपना जो सेमिनार का जो ओवरऑल टॉपिक के बारे में हमने डिस्कस किया, इट वॉज इंट्रोडक्शन टू बिग डेटा एनालिटिक्स. तो बिग डेटा एनालिटिक्स क्या है, मतलब उसके पहले वी शुड नो व्हाट इज बिग डेटा. सो अब ये तो काफी थियोरेटिकल चीज हो जाती है कि व्हाट इज बिग डेटा, उसके बारे में हम डिस्कस करें. तो सी नॉर्मली अगर मैं बोलूं व्हाट इज बिग डेटा, व्हाट विल बी योर आंसर? या अपना जो आंसर है वो चैट में मेंशन करना है सो दैट मैं देख पाऊंगा आपका आंसर जो भी रहेगा वो. Yes, according to you, what is big data? Anyone? Okay. So, Harikansh. Software language, maybe? Yes. A software language. Software language, okay. Python and Golang, okay. And maybe like that. Okay. ठीक है. So yeah, we have also got few answers from chat, and they're saying lots of data in huge quantity or memory. Kashish says who gathers huge amount of data. Okay, big data means console data, huge amount of data, chunks of data, collection of data. Big data is collection of data that is huge in volume. Okay, ठीक है. Complex and large size of data. Okay, Anurag says messy data. Perfect. So you guys have हम बोल सकते हैं कि एक basic preview आपको है कि big data क्या है. तो मेरे videos में भी यह चीज मैं बोलते रहता हूँ and overall भी इस चीज के बारे में हम discussion करते रहते हैं कि what exactly is big data. तो जब भी हमें किसी भी पॉइंट के बारे में वी कैन से डिस्कस करना है या फिर बोलना है तो सबसे पहले उसके नाम की तरफ देखो, क्योंकि जो टर्मिनोलॉजीज डिसाइड की जाती है, जो नाम डिसाइड किए जाते हैं वो काफी सोच विचार करके किए जाते हैं. सो अभी देखो यहाँ पे बिग डेटा लिखा है. बिग मतलब ह्यूज, डेटा मतलब डेटा. सो ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा इज नथिंग बट बिग डेटा. लेकिन दिस इज नॉट द कंप्लीट डेफिनेशन ऑफ बिग डेटा. So, ये तो नाम पे पता चल जा रहा है कि ठीक है ह्यूज, अगर बहुत बड़ी साइज का डेटा है देन वी आर कॉलिंग इट अ बिग डेटा. लेकिन सिर्फ साइज के ऊपर से बिग डेटा को कैरेक्टराइज नहीं किया जा सकता. देयर आर फ्यू पैरामीटर्स. तो जैसे यहाँ पे कहा जा रहा है कि मैसिव डेटा इन अनस्ट्रक्चर्ड मैनर. या विनय दैट इज वी कैन से रियली गुड आंसर. ओके तन्वी सेज बिग डेटा इज लार्जर फॉर्म ऑफ डेटा और कॉम्प्लेक्स डेटा. परफेक्ट. बिग डेटा जो है लार्जर फॉर्म ऑफ डेटा है, कॉम्प्लेक्स डेटा है, मेसी डेटा है. यस yes. अभी इन सारी चीजों को हम क्या बोलते हैं एक सीक्वेंस में लेके आते हैं. सो सबसे पहले जो टर्मिनोलॉजी बनी है बिग डेटा, इट वी कैन से इंप्लाइज टू वॉल्यूम. वॉल्यूम मतलब साइज, ह्यूज साइज ऑफ डेटा. तो ह्यूज साइज ऑफ डेटा जो रहता है उसे हम कहते हैं कि यार नहीं ठीक है ये जो डेटा है ना ये बहुत बड़ी साइज का है, तो दिस इज अ बिग डेटा. ठीक है. लेकिन और भी कुछ चीजें हैं. अभी लेट मी आस्क यू वन थिंग कि आप लोगों ने बहुत सारी चीजें देखी हैं इस वक्त किस तरीके से डेटा जनरेट हो रहा है. तो क्या मुझे कोई बताएगा कि आप में से कितने लोग इंस्टाग्राम पे है, फेसबुक पे है, यूट्यूब पे वीडियोज देखते हैं? So, मुझे लगता है कि ये लाइव स्ट्रीम है, गूगल मीट पे हम हैं, तो मोस्ट ऑफ यू मतलब ऑल ऑफ यू, तो आप सभी के सभी तो मतलब फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, यूट्यूब हो, आपने इन प्लेटफॉर्म्स को कभी ना कभी यूज किया ही है, राइट? एंड देयर आर फ्यू पीपल, अभी चलो टिकटॉक है, इंस्टाग्राम शॉर्ट्स है, बहुत सारे हम बोल सकते हैं कि सोर्सेस हैं. सो कैन यू टेल मी, अगर सिर्फ हम आपके लेट्स से अपना अपना कॉलेज पकड़ लो, सिर्फ अपने अपने कॉलेज में ही देखो, अपने आसपास देखो,
कितने लोग हैं जो हम बोल सकते हैं कि डेटा जनरेट कर रहे हैं, मतलब डेटा जनरेट कर रहे हैं इन द सेंस फेसबुक पे पोस्ट डाल दिया, ट्विटर पे ट्वीट कर दिया, या फिर इंस्टाग्राम पे कोई पोस्ट डाल दी, या फिर यूट्यूब पर किसी ने कोई वीडियो बना के डाल दिया। सो क्या मैं कह सकता हूं कि दीज गाइज, दीज पीपल आर जनरेटिंग डेटा? यस, व्हाट डू यू थिंक? यस, एवरीवन सेज यस, परफेक्ट। तो इतने सारे लोग मिलके अगर डेटा जनरेट कर रहे हैं, सो कैन यू इमेजिन कि कौन से स्पीड पे वो डेटा जनरेट हो रहा है ना। अभी चलो आपको हम रखते हैं कि आपको हम एक कंपनी देते हैं चलाने को, ठीक है, आपका कंपनी है, आपका कंपनी कोई तो भी सोशल मीडिया का वेबसाइट जो है वो हैंडल कर रहा है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जिस तरीके से फेसबुक वगैरह है, आपका भी एक कोई तो भी प्लेटफॉर्म है सोशल मीडिया का, और जो कि वक्त के साथ काफी पॉपुलर होता जा रहा है, यंगस्टर्स में उसका क्रेज बढ़ रहा है। एंड लेट्स से अभी ये है आपका एक सर्वर है, लेट्स से, या फिर एक कंप्यूटर है, एक तगड़ा सा कंप्यूटर हमने आपके कहते हैं कि कंपनी में लगा दिया, ठीक है। और सी फेसबुक का कैसा है आप सभी जानते हो, आप सबने फेसबुक वगैरह यूज किया होगा, तो आपने कभी फेसबुक खोल के अपनी प्रोफाइल पे जाके नीचे स्क्रॉल किया है? देखे भाई 5 साल पहले हमने क्या क्या डाला था, वो जो एम्बेरेसिंग पोस्ट थे, राइट? सो काफी क्या बोल सकते हैं हम, ऐसी ऐसी चीजें हैं कि शायद हम आज दुनिया को दिखाना ना चाहें, लेकिन हमने डाल के रखी है कुछ मजेदार कोट्स, कुछ शायरियां, राइट? उस वक्त दिमाग नहीं होता है, उस वक्त हमें उतना समझ में नहीं आता है, तो हम बना के डाल देते हैं जस्ट, ठीक है चलो भाई बना के डाल दो जस्ट, राइट? लेकिन आज भी जब हम जाते हैं तो वहां पर मौजूद है, इसका मतलब वो कहीं ना कहीं पर स्टोर्ड है, ठीक है, इस चीज को भूलना नहीं है, ये पॉइंट आगे आएगा। तो अलग अलग यहाँ पे अपने यूजर्स आपके बनते जा रहे हैं, आपके क्राउड जो है आपके वेबसाइट की तरफ आ रहा है, बहुत तगड़े तरीके से आपके यहाँ पे क्राउड जो है वो आ रहा है। अभी क्राउड आते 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 इतना बढ़ जाता है कि देखो ये एक अकेला सिस्टम है, ठीक है, ये बेचारा अकेला है, इतने सारे लोग मिलके एक सिस्टम के ऊपर डेटा रख रहे हैं, ठीक है। सो इतने सारे लोग मिलके एक सिस्टम के ऊपर डेटा भेज रहे हैं, सो क्या मैं कह सकता हूं कि डेटा का जो स्पीड है इस सिस्टम पे आने का, ये सिस्टम को सांस लेने को तो भी फुर्सत होगी क्या? यस और नो? नो, बिल्कुल, या परफेक्ट, ओके, जो सूरज, परफेक्ट। सो इस सिस्टम को फुर्सत ही नहीं है कि ये बोल रहा है यार तुमने मुझे लगा तो दिया है काम पे, लेकिन तुम्हारे यूजर बढ़ते जा रहे हैं और वो कॉन्स्टेंटली डेटा जनरेट किए जा रहे हैं, भाई इतना स्पीड हो जा रहा है, इतना स्पीड हो जा रहा है कि मैं इसे हैंडल नहीं कर पा रहा हूं, ठीक है। सो हियर कम्स अवर सेकेंड फैक्टर, एंड दैट फैक्टर इज वेलोसिटी। वेलोसिटी इज नथिंग बट स्पीड, राइट? सो बहुत ही ज्यादा रफ्तार से अगर अपना डेटा जनरेट होने लग जाए तो पंगे हो जाते हैं, राइट? और अगर बहुत ज्यादा रफ्तार से वो डेटा जनरेट हो रहा है तो जरूरी हम समझ सकते हैं कि चलो भाई वो ह्यूज वॉल्यूम ऑफ डेटा भी होगा, राइट? और इसका अगर मैं वी कैन से एक एग्जाम्पल है जो मतलब आपने इससे पहले भी सुना होगा, बहुत सारे लोगों ने दिया है एग्जाम्पल, सो मैं भी वही एग्जाम्पल प्रेफर करता हूँ क्योंकि उस एग्जाम्पल से काफी बढ़िया तरीके से यह समझ में आता है। सो ट्विटर की अगर हम बात करते हैं, देन 8 to 10,000 ट्वीट्स पर सेकेंड यहाँ पे जनरेट किए जाते हैं, दुनिया भर से हर सेकेंड में 8 to 10,000 ट्वीट्स। और लेट से आप ही हो जो ट्विटर के कर्ता धरता हो, आप ही हो जो ट्विटर चला रहे हो, देन This thing is going to become an issue for you, right? अब इस चीज में एक और कॉम्प्लेक्सिटी है, यह मैं आपको बताता हूं। सो अगर ये आपका बहुत ही तगड़ा सर्वर है, बहुत ही ह्यूज क्या बोलते हैं पावरफुल सर्वर है, पावरफुल हार्ड डिस्क है, बोला आने दो जो आता है वो, लेकिन क्या आप में से कोई मुझे बता सकता है कि हार्ड डिस्क का ट्रांसफर रेट क्या होता है? एनीवन?
What is the transfer rate of a hard drive? Okay, Shripad says hi. Okay, taken. ठीक है अंदाज से बताओ. ओके अनुराग सेस 10 Mbps. ओके ठीक है 50 Mbps. ओके ठीक है 100 to 200 Mbps. ओके 100 to 200 Mbps. चलो ये भी ठीक है. ओके पार्थेश तन्वी सेजल श्रीपाद. ओके परफेक्ट परफेक्ट. सो इसका अगर हम रेट पे जाते हैं कि इसका ट्रांसफर रेट के बारे में अगर हम बात करते हैं तो द ट्रांसफर रेट इज लेट्स से अराउंड जो अपना मतलब आइडियल सिचुएशंस पे इज इट्स अराउंड 100 Mbps. ठीक है लेकिन यहां से जो डेटा जनरेट हो रहा है इज इट पॉसिबल कि वो 100 Mbps के ऊपर होगा? यस हर सेकेंड जो डेटा जनरेट हो रहा है इट इज पॉसिबल कि वो 100 MB से ज्यादा हो सकता है. यस और नो? यस यस परफेक्ट परफेक्ट. गणेश अनुराग तन्वी करण. ओके सो बिकॉज ये इतना क्या बोलते हैं ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा है एंड ट्रांसफर करने में भी इसको पंगा आ रहा है. ठीक है सो अभी ये दो हम समझते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स जो है बिग डेटा के आपको समझ में आ गए होंगे. तो इज इट क्लियर टू एवरीवन वॉल्यूम एंड वेलोसिटी? ओके शुभम विनय तन्वी गणेश दर्शित सेजल परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट. तो अभी हम थोड़ा और क्या बोलते हैं एक गियर डाल के थोड़ा और आगे बढ़ते हैं. वॉल्यूम हो गया वेलोसिटी हो गया. अब इसमें भी और एक एडिशन है एंड दैट एडिशन इज वैरायटी. नाउ ये तो हो गया चलो ठीक है ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा है बहुत ज्यादा स्पीड से जनरेट हो रहा है. वैरायटी मींस वो डेटा एक प्रकार का नहीं है. ठीक है अगर एक प्रकार का डेटा है तो चलो हम कुछ सोच भी सकें लेकिन डेटा इज ऑफ डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स डिफरेंट डिफरेंट टाइप. तो डेटा की 3 broad categories होती है. 3 broad categories हैं. तो फर्स्ट वन इज लेट्स से स्ट्रक्चर्ड डेटा. सेकेंड वन इज सेमी स्ट्रक्चर्ड एंड थर्ड वन इज अनस्ट्रक्चर्ड. ठीक है सो स्ट्रक्चर्ड है सेमी स्ट्रक्चर्ड डेटा है अनस्ट्रक्चर्ड डेटा है. अभी इनके एग्जाम्पल लेते हैं अभी एग्जैक्टली ये चीज होती क्या है एग्जैक्टली ये सब टाइप्स वगैरह क्या है. स्ट्रक्चर्ड की अगर बात करें तो अपना MySQL का टेबल आप लोगों ने देखा होगा राइट. MySQL का टेबल किस तरीके से दिखता है हमें तो इंडस्ट्रीज में वगैरह भी रहता है SQL सर्वर पे रहता है एंड ऑल्सो इस तरीके से अपना MySQL का टेबल है. लेट्स से अभी आप सब स्टूडेंट्स हो तो स्टूडेंट्स का ही हम एक टेबल लेते हैं जिसमें हम बोलेंगे स्टूडेंट का रोल नंबर. उसके बाद हम बोलेंगे कि उनका नाम और उसके आगे लेट्स से हम लिख देते हैं कि चलो मार्क्स नहीं लिखते हैं. मार्क्स लिखेंगे तो क्या बोलते हैं दुखी हो जाएंगे कुछ लोग मतलब उनमें से मैं भी एक रहा हो कोई बात नहीं. सो रोल नंबर लेते हैं नाम लेते हैं और हॉबी लिखते हैं. ठीक है तो ये है अपना स्टूडेंट नाम का टेबल. सो रोल नंबर का डेटा टाइप क्या होगा? यस व्हाट विल बी द डेटा टाइप ऑफ रोल नंबर? इंट. यस सूरज अनुराग आशा शुभम अंकित परफेक्ट परफेक्ट. सो रोल नंबर का जो टाइप है वो तो होगा इंटीजर. नेम जो है नाम उसका टाइप क्या होगा? स्ट्रिंग. ठीक है परफेक्ट स्ट्रिंग स्ट्रिंग. सेजल श्रुति आशा. ओके ओके और हॉबी का भी मेरे अंदाज से मतलब स्ट्रिंग ही रहेगा मैं राइट. हॉबी भी स्ट्रिंग में लिखेंगे ना अभी इसमें इंटीजर फ्लोट क्या करेंगे अगर किसी को बुक्स पढ़ना पसंद है वगैरह. सो या हॉबी इज ऑल्सो गोइंग टू बी स्ट्रिंग. तो यहाँ पे आप देख रहे हो हर एक कॉलम है
हर एक कॉलम को अपना नाम है, हर एक कॉलम को अपना डेटा टाइप है। तो यह रोल नंबर नाम का फील्ड है, इसमें मैं कुछ इस तरीके से कुछ लिख सकता हूं क्या कि क्या बोलते हैं, रोल नंबर के कॉलम में इस तरीके से मैं लिख सकता हूं। यस, इज इट पॉसिबल? क्या यह पॉसिबल है? ओके, अंकित सर नो। ओके, गणेश, श्रीपाद, धर्मेंद्र, एवरीवन सर नो। ओके, परफेक्ट परफेक्ट। काश यही नो थिएटर वालों ने बोला होता तो आपके पैसे बच जाते, अगर आपने कहीं गलती से देख लिया हो तो कुछ क्या बोलते हैं, बदकिस्मत लोग होंगे जिन्होंने ये चीज थिएटर में देख ली थी। ओके, तो यहाँ पे हम लेट्स से इंटीजर है तो इंटीजर ही डाल सकते हैं, स्ट्रिंग है तो चलो स्ट्रिंग में नंबर वगैरह डाल सकते हैं, लेकिन इट विल स्टिल बी कंसिडर्ड एज अ स्ट्रिंग। फ्लोट के कॉलम में फ्लोट है, डबल के कॉलम में डबल है। तो क्या मैं यहाँ पे कह सकता हूँ रोज है, कॉलम्स है, और जो स्कीमा है, दिस थिंग इज कॉल्ड ए स्कीमा, इंफॉर्मेशन अबाउट यूर ओवरऑल टेबल। सो रोज है, रोज है, कॉलम है, एंड योर स्कीमा इज कंप्लीटली डिफाइंड, राइट? दिस काइंड ऑफ डेटा इज कॉल्ड एज यूर स्ट्रक्चर्ड डेटा। चलो इसको हम बोलते हैं स्ट्रक्चर्ड डेटा, ठीक है। दूसरे टाइप का एक डेटा है जिसके बारे में हम बात करते हैं, दूसरे टाइप का एक और डेटा है, लेट्स से उसको मैं इस तरीके से भी लिख सकता हूं। अभी चलो ऊपर है, यहां पे रोल नंबर वन है, उस बंदे का नाम है, लेट्स से कुछ तो भी एक्स वाई जेड उस बंदे का नाम है, और उस बंदे का हॉबी है बाइक राइडिंग, ठीक है। दूसरा है, दूसरे का नाम है ए बी सी, उसका हॉबी है कि वो भाई को वेब सीरीज देखने को मजा आता है, तो चलो वेब सीरीज लिख देते हैं। तीसरा एक बंदा है, उस बंदे को उस बंदे का नाम है लेट्स से पी क्यू आर, पी क्यू आर, और वो जो बंदा है उसको स्विमिंग पसंद है, स्विमिंग, ठीक है, थोड़ा फंबल हो गया, कोई बात नहीं। तो अभी ये वाला डेटा है पूरी तरीके से स्ट्रक्चर्ड, एकदम क्या बोलते हैं टॉप नॉच, इंटीजर है, स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग है, कॉलम है, रोज है, तो मजा आ गया देख के। अभी सेकेंड टाइप ऑफ डेटा ये जो है आगे, इसमें क्या हुआ, ये बोले कि ठीक है मैं क्या करूंगा, रोज कॉलम की जरूरत नहीं है, ठीक है, मैं बोलूंगा वन, आगे मैं लिखूंगा एक्स वाई जेड, और फिर से मैंने टैप दिया, फिर मैंने लिखा बाइक राइडिंग, उसके बाद मैं टू पे आया, दो पे आने के बाद मैंने लिखा ए बी सी, एंड अगेन यहां पे आगे जाके मैंने लिखा वेब सीरीज, उसके बाद मैं थ्री पे आया, थ्री पे आने के बाद वो बंदे का नाम है पी क्यू आर, और उसका जो हॉबी है वो हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। ओके, एक्स वाई जेड ए बी सी पी क्यू आर, बचपन के ज्योमेट्री की याद आ गई होगी सबको, हमने सारे ट्रायंगल्स के कोऑर्डिनेट्स यहाँ पे खत्म कर दिए, नहीं एलिमेंट अभी भी बाकी है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं, उसकी कोई जरूरत नहीं है। ओके, सो पहले इस वाले डेटा की तरफ देखो और मुझे बताओ कि क्या इस डेटा को स्ट्रक्चर है, इज देयर एनी स्ट्रक्चर टू दिस डेटा? ओके, यस, इज देयर एनी स्ट्रक्चर टू दिस डेटा? इतना सन्नाटा क्यों है भाई? ओके, शुभम सर नो। ओके ओके ओके, पार्थ सर नो, करण सर नो। ओके, श्रीपाद, श्रीनीत, नेमिल, अच्छा नेमिल सर यस। ओके, ठीक है, फ्लो के अगेंस्ट गए हो भाई। ओके, श्रीनीत है, नेमिल है, ठीक है। ओके, धर्मेंद्र मे बी इट्स ओके, ठीक है, चलो चलो इस पॉइंट पे हम आने ही वाले हैं, इस रात से जल्दी पर्दा क्या बोलते हैं उठाने वाले हैं हम। ओके ओके ओके, ठीक है। ओके, सो फ्लो के अगेंस्ट गए थे अपने निमिल भाई, और मैं कहूंगा कि यस यू आर राइट,
इस डेटा को स्ट्रक्चर तो है, देयर इज स्ट्रक्चर टू दिस डेटा, लेकिन अब दूसरा सवाल, क्या इस डेटा को स्कीमा है? यस, इज देयर एनी स्कीमा टू दिस डेटा? ओके, धर्मेंद्र सेज नो, अनुराग सेज नो, ठीक है, ओके, नेमल सेज यस, फिर से फ्लो के अगेंस्ट गए, ओके, श्रुति सेज नो, ओके, बढ़िया. सो यही चीज होता है, क्या बोलते हैं हम, या ओके, दिशा सेज व्हाट इज स्कीमा. ओके, सो जिस तरीके से स्ट्रक्चर अपना टेबल था, इसमें हमने हर कॉलम को डेटा टाइप्स वगैरह असाइन किए थे कि चलो डेटा टाइप है ये, प्राइमरी की है, और हर एक डेटा टाइप को हम हर एक कॉलम को हमने एक डेटा टाइप असाइन किया था, ठीक है. तो क्या वैसी चीज यहाँ पे है? सो मेजोरिटी आंसर इज नो, नेमिल सेज यस, लेकिन एक सवाल सही निकला, एक सवाल गलत निकला, ठीक है. यहां पे स्ट्रक्चर तो है. अब स्ट्रक्चर कैसे है? यहाँ पे हमें एक फील्ड दिखता है, फील्ड के आगे एक टैब मारा हुआ है, और उसके बाद नाम है, फिर से टैब मारा हुआ है, फिर से नाम है, नेक्स्ट लाइन अगेन यहाँ पे कुछ तो लिखा है, फिर टैब मारा है, फिर नाम है, फिर टैब मारा है, फिर कुछ. सो टेक्निकली आई कैन कॉल दिस थिंग एज, आई कैन कॉल इट अ टैब सेपरेटेड वैल्यू. सो टीएसवी फाइल हम इसे बोल सकते हैं. सो सेमी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो देयर इज स्ट्रक्चर बट देयर इज नो स्कीमा, ठीक है. तो आर यू गाइज, मतलब सबको समझ में आ गया ये वाला जो है सेमी स्ट्रक्चर वाला जो पॉइंट है? सो वी कॉल दिस सेमी स्ट्रक्चर डेटा. इज इट क्लियर टू एवरीवन? ओके, अनुराग सेज यस, दर्शित, जो, ओके, जो सेज व्हाट इज स्कीमा, ओके, डोंट वरी, बोलेंगे. सूरज, विनय, शुभम, परफेक्ट परफेक्ट, ओके, अथर्वा, ओके ओके, बढ़िया. ओके, सो लेट्स कम बैक टू व्हाट इज स्कीमा. सो जब भी हम, लेट्स से MySQL में वगैरह हम टेबल क्रिएट करते हैं, तो हमें क्या बोलते हैं, कमांड करते हैं, राइट. लेट्स से इस तरीके से, अभी लेट्स से मैं बोलता हूँ क्रिएट टेबल, उसके बाद जो टेबल का नाम है वो हम देते हैं, उसके बाद यहाँ पे लेट्स से अगर मैं बोलूंगा सो रोल नंबर, यहाँ पे हम इंटीजर बोल देंगे, ठीक है. उसके बाद नेम बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे लेट्स से ये वैरकैर है, ठीक है. सो इसका नंबर बाद में डिसाइड कर ले, ठीक है. उसके बाद हॉबी, हॉबी जो है ये भी हम वैरकैर देते हैं, राइट. सो ये जो है रोल नंबर हो गया, नेम हो गया, हॉबी हो गया, प्लस इसमें अगर मैंने कोई प्राइमरी की वगैरह वी कैन से डिफाइन की कि चलो रोल नंबर है, इट शुड बी प्राइमरी की, मतलब इस चीज का डुप्लीकेट रिकॉर्ड हमें नहीं मिलेगा, ठीक है. तो ये जो ओवरऑल इंफॉर्मेशन है अबाउट योर टेबल, सो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ये जो अपने कॉलम्स है, कॉलम्स उनके डेटा टाइप एंड प्राइमरी की है, फॉरेन की है, या फिर और कोई डिटेल्स है रिलेटेड टू द टेबल, सो दैट इंफॉर्मेशन अबाउट दिस टेबल इज कॉल्ड एज स्कीमा, ठीक है. तो यहां पे हमें वो चीज मिल जाती है इन स्ट्रक्चर्ड डेटा, एंड इन सेमी स्ट्रक्चर्ड गेट डेटा उस चीज का दूर दूर तक कोई संबंध नहीं है, ठीक है. सो यहां पे हम डेटा टाइप्स वगैरह डिफाइन नहीं कर रहे, बट स्टिल देयर इज सम स्ट्रक्चर टू दिस डेटा. ओके, आगे बढ़ते हैं. अभी एक और प्रकार है डेटा का, इसके बाद हम वी कैन से जरा थोड़ा एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट है उसकी तरफ बढ़ेंगे. एक और प्रकार है, अभी देखो मैं यहाँ पे कुछ टाइप करूंगा, आपको मुझे बताना है उसको स्ट्रक्चर और स्कीमा है कि नहीं, ठीक है. सो आई एम नॉट फीलिंग वेल बिकॉज my life is so boring, I will be traveling, but I know my friends
आर लेजी. तो इस तरीके से मैं मेरा जो जिंदगी की दुखी कहानी है वो एक डायरी में रोज लिखता हूं. ठीक है. नाउ यू हैव टू टेल मी, क्या इसको कोई स्ट्रक्चर है या फिर इसको कोई स्कीमा है? इज देयर एनी स्ट्रक्चर और इज देयर एनी स्कीमा? यस और नो? ओके. अनुराग से स्ट्रक्चर है बट स्कीमा नहीं है. ओके ठीक है. ओके. सो इस चीज के बारे में अगर मैं बात करूं तो इसे ना कोई स्ट्रक्चर है ना कोई स्कीमा है, क्योंकि जरूरी नहीं है दो लाइन के बाद मैं फुल स्टॉप लगाऊंगा. ये मेरे मन की बात है. राइट. मन की बात है, मैं मन के हिसाब से लिखूंगा बिना किसी स्ट्रक्चर के, बिना किसी ग्रामर के या फिर ज्यादा हमें चीजें इसमें क्या बोलते हैं स्ट्रक्चर दूंगा ही नहीं. राइट. नॉर्मली जो हम डायरी वगैरह लिखते हैं उसमें नॉर्मली कोई स्ट्रक्चर होता नहीं है. तो स्ट्रक्चर, सेमी स्ट्रक्चर, अनस्ट्रक्चर में ये डिफरेंस है. अभी वी नो व्हाट इज बिग डेटा. ठीक है. सो ये वाला पॉइंट मैं बोलने नहीं वाला था, लेकिन इफ वी आर टॉकिंग अबाउट करियर इन बिग डेटा, कि बिग डेटा में किस तरीके से करियर होता है और क्या क्या चीजें बिग डेटा में होती है, अगर हम उस पॉइंट के ऊपर बात कर रहे हैं तो वी शुड नो व्हाट इज बिग डेटा. आप लोगों ने धमाल मूवी देखी है? यस. हैव यू सीन दैट एरोप्लेन वाला सीन? यस सर. देव कुमार मलिक, डीके मलिक, राइट. वो कहता है कि प्लेन को उड़ाने से पहले हमें प्लेन के बारे में जानना चाहिए. और क्या क्या था वो? प्लेन को जानने से पहले हमें उसके इंजन के बारे में जानना चाहिए. राइट. सो मैं होप करता हूं आप में से कोई उस तरीके की आपातकालीन स्थिति में नहीं था जब मैं आपको प्लेन के बारे में बता रहा था. ठीक है. तो अभी देखते हैं इंडस्ट्री में इस चीज का क्या रिलीवेंस है. सो इसके और एक दो वी कैन से कैरेक्टरिस्टिक्स है जिनको हम बाद में देखेंगे. ओके. तो करियर इन बिग डेटा, अभी मैं समझता हूँ कि आप लोग सेमिनार को अटेंड करने के लिए आए हो, एक अपना टाइम वगैरह आप इन्वेस्ट कर रहे हो, देन डेफिनेटली यू आर इंटरेस्टेड इन दिस थिंग एंड यू वांट टू नो व्हाट इट इज और इसमें एग्जैक्टली काम किस तरीके से चलता है. तो अगर मैं बोलूँ कि ये जो चीज है इसमें अलग अलग प्रोफाइल्स है, अलग अलग हम बोल सकते हैं कि करियर के डोमेन्स है. सो उनके बारे में पहले बात करते हैं. सो जो डोमेन है पहला जिस पे हम ज्यादा स्ट्रेस करने वाले हैं वो है डेटा इंजीनियर. ठीक है. उसके बाद लेट्स से हम बोल सकते हैं देयर इज समवन कॉल्ड डेटा एनालिस्ट. उसके बाद वी हैव डेटा साइंटिस्ट. उसके बाद और भी मतलब कुछ लोग हैं जो इस चीज के साथ भी कंफ्यूज करते हैं, हडूप एडमिनिस्ट्रेटर. ठीक है. सो इतने सारे प्रोफाइल्स हैं, इनमें से हम डेटा एनालिस्ट के बारे में हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं, लेकिन डेटा इंजीनियर, डेटा साइंटिस्ट एंड हडूप एडमिनिस्ट्रेटर, इन तीनों में हम डिफरेंस देखने वाले हैं. ठीक है. और ये जो डिफरेंस है ये हम देखेंगे विद द हेल्प ऑफ वन डेमो प्रोजेक्ट, एग्जाम्पल प्रोजेक्ट हम यहाँ पे बनाएंगे. मतलब क्या बोलते हैं, कंसेप्चुअली डिस्कस करेंगे उस प्रोजेक्ट को. ठीक है. तो इन तीनों में हमें डिफरेंस जानना है. और मैं समझता हूं कि आप सब लोग इस वक्त होंगे मुंबई में. यस. मुंबई में कौन कौन है आप में से? ओके. श्रीनेत, अंकुर. ओके परफेक्ट. सो या श्रुति. ओके. सो बहुत सारे लोग मुंबई से हैं, कुछ और भी सिटी से होंगे. और या मुंबई की ट्रैफिक में कितना मजा आता है? कभी फंसे हो? अंकुर सेज अ लॉट, बहुत ही ज्यादा मजा आता है. राइट. या ओके अ लॉट इफ कंपनी इज गुड. अच्छा ओके. आगे का मैंने पढ़ा ही नहीं. ओके.
ओके सिरिनेट सेज कभी कभी आता है पर कॉलेज स्कूल के टाइम नहीं आता. ओके ठीक है. सो ट्रैफिक है मुंबई में, अच्छा खासा ट्रैफिक है. और एक्चुअली मेरा सीन ऐसा है कि मैं मुंबई को एक बार आया हूँ सिर्फ, मेरा मेजॉरिटी ऑफ काम जो है वो पुणे वगैरह साइड में चलता है. तो पुणे में भी काफ़ी ट्रैफिक है और मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि मुंबई में भी बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक होगा क्योंकि मेरा भाई रहता है वहाँ पे और कभी कभी वो वहाँ के ट्रैफिक की बहुत तारीफ करता है. सो मैं किसी दिन देखना चाहूँगा ज़रूर. ठीक है ओके बट ट्रैफिक है. ओके या ट्रैफिक है. तो अभी सीन क्या हुआ कि मुंबई में हमने बोला कि ठीक है ट्रैफिक वगैरह होता है, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है और मतलब रोड भी काफ़ी वाइड होंगे ऐसा मैं अज्यूम करता हूँ. सो इतना रोड वाइडनिंग करने के बाद भी ट्रैफिक होता है राइट. मतलब कितना भी कुछ भी कर लो भाई ट्रैफिक तो हो ही रहा है, ट्रैफिक तो चल ही रहा है. अब इस चीज़ को किस तरीके से टैकल किया जाए, अभी इसके बेस पे हम एक प्रोजेक्ट बनाएंगे. ठीक है. अभी ट्रैफिक के पीछे का मेन रीजन जो है एक्चुअली वन ऑफ माय फ्रेंड इज आर्किटेक्ट. तो उसने मुझे बोला, सो ही इज वर्किंग फॉर अ स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट और उसने बोला मुझे बोला देख संदीप ये जो ट्रैफिक का जो इश्यू है, ट्रैफिक का जो मुद्दा है, रोड वाइडनिंग का इससे उतना खास संबंध नहीं है. वो कहता है कि ट्रैफिक होता इसलिए है कि बहुत सारे लोग एक ही वक्त एक ही रोड चूज करते हैं जाने के लिए, आने जाने के लिए. दैट इज द मेन रीजन बिहाइंड द ट्रैफिक. ठीक है. तो यहां पे हमें अपना प्रोजेक्ट का टाइटल समझ में आ गया कि वी हैव टू मैनेज, वी हैव टू हैंडल द ट्रैफिक जो मुंबई में हो रहा है और उसके लिए हमें कुछ वी कैन से उपाय योजना करनी है. ठीक है. उसके लिए हमें कुछ सोल्यूशन निकालना है उस चीज के ऊपर. तो चलो इस प्रोजेक्ट को एक फैंसी सा नाम दे देते हैं. तो आप बोलो क्या नाम देना है, आप बोलो, आप जो बोलोगे वो नाम देंगे. ओके श्रीनिध सेज 1100% करेक्ट. ओके परफेक्ट. ओके ट्रैफिक मैनेजमेंट हैवी ड्राइवर. ओके ठीक है. ओके ओके चलो इन दोनों को हम कोलैब करते हैं, इन दोनों को मर्ज करते हैं. सो इस प्रोजेक्ट को हम नाम देंगे HPM हैवी ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम. ये HTML के जैसा दिख रहा था. सो HTML हो जाता था तो यार नहीं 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 ठीक है चलो कोई बात नहीं. HTMS डज इट साउंड कूल. यस ओके श्रीनित सेज यस. ओके ठीक है ये वाला चीज कूल साउंड कर रहा है तो विल गो फॉरवर्ड दिस विद दिस नेम. ठीक है. हैवी ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम. अभी सीन क्या होता है, हमने बोला यार देखो बहुत सारे लोग एट अ टाइम एक ही लोकेशन पे पहुंचने के लिए एक ही रूट चूज कर रहे हैं. तो पहले हमने अल्टरनेट रूट वगैरह ढूंढना वगैरह किस तरीके से चलता है, क्या चलता है और कहाँ से ट्रैफिक को मोड़ना चाहिए, इन चीजों के बारे में हम वी कैन से पहले इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे. ठीक है. उसके बाद क्या हुआ, हम चाहते हैं कि लेकिन हम रोज ये काम मैन्युअली तो नहीं कर सकते राइट. गूगल मैप्स है वहां से भी इंफॉर्मेशन हमें मिल सकता है लेकिन उससे भी हम एक स्टेप ऊपर जाते हैं. ठीक है. क्योंकि हमें प्रोजेक्ट डेवलप करना है खुद से स्क्रैच से. ओके श्रीनेश सर यस गूगल मैप देता है परफेक्ट लेकिन फॉर द सेक ऑफ अवर प्रोजेक्ट हम खुद ही करेंगे ये चीज. तो सीन क्या हुआ, पहले वी कैन से जो अपना कॉरपोरेशन है वहां पे लेट्स से BMC है तो BMC ने बोला ठीक है हम एक काम करते हैं हर एक रास्ते पे एक 5-5 किलोमीटर पे या फिर सिटी का जो एंट्रेंस है और अंदर भी है 5-5 किलोमीटर पे हम ऐसे सेंसर्स लगाते हैं. ठीक है. सो ये है सेंसर्स. अभी मेरा क्या बोलते हैं ड्राइंग वैसे भी इतना अच्छा नहीं है और प्रेजेंटेशन पे वैसे भी मैं हाथ नहीं चला सकता तो बस भावनाओं को समझ लो. ठीक है. ये है अपने सेंसर्स, सेंसर है हर एक 5-5 किलोमीटर पे सेंसर बिठाए हुए हैं. ठीक है. और लेट्स से हमने एक क्या बोलते हैं ऑटोमेटेड डोर्स वगैरह या फिर ऑटोमेटेड बैरिकेड्स हमने इंस्टॉल किए हैं सिटी में. तो
सीन ऐसा होता है कि चलो हमने क्या बोलते हैं सेंसर्स वगैरह फिट कर दिए, ऑटोमेटिक बैरिकेड्स वगैरह हमने लगा दिए हैं यहाँ पे, तो अभी हमें चाहिए कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज डेटा, हमें चाहिए डेटा। डिसीजन कौन से बेस पे लेंगे, डेटा के बेस पे तो लेना ही पड़ेगा राइट। तो अभी होता क्या है, ये सेंसर जो है ये डिटेक्ट करेंगे, पहली बात ये सेंसर जो है वो डिटेक्ट करेंगे। लेट से अभी ओके मुंबई के किसी एरिया का नाम बोलो मुझे, किसी एरिया का नाम बताओ। ओके दादर वसई अंधेरी, ओके ओके बांद्रा अंधेरी, ओके अंधेरी आ गया चार पांच बार, तो अंधेरी को ले लेते हैं हम ठीक है। सो लेट से दिस इज अंधेरी, और हमने क्या किया, हमने मुंबई के मैप को इस तरीके से डिवाइड किया, मतलब रीजन वाइज एरिया वाइज, और उस एरिया में एंट्री करते वक्त एक सेंसर रहेगा ठीक है, और उस एरिया के बाहर निकलते वक्त एक सेंसर रहेगा ठीक है। ओके लालबाग अंधेरी वेस्ट, ओके ठीक है चलो कोई बात नहीं, हमने अंधेरी कंसिडर कर लिया लेट्स से जस्ट फॉर एग्जाम्पल ठीक है। तो अभी अंधेरी है, अंधेरी के अंदर मैं समझता हूँ बहुत सारे रूट्स होंगे यहाँ वहां से वगैरह, तो हमने उस तरीके से बैरिकेड्स मैनेज कर लिए हैं जो, और वो ऑटोमेटेड बैरिकेड्स है ठीक है। वी आर लिविंग इन वी कैन से स्मार्ट सिटी एंड ऑल, वो जो रहता है ना एक बहुत ही एडवांस सिटी है, एलियंस टाइप एकदम एलियन वेयर जैसा टेक्नोलॉजी है अपने सिटी में, ऐसा कंसिडर करो अभी के लिए। तो सेंसर्स है भाई, क्या बोलते हैं बाइक्स कार बसेस ट्रक्स एंड एवरीथिंग, सभी जो लोग हैं वो अंधेरी में एंट्री मार रहे हैं। सो अंधेरी में आने के लिए अलग अलग रास्ते होंगे राइट, देयर आर डिफरेंट डिफरेंट रूट्स अंधेरी में आने के लिए, और हमने क्या किया, अच्छा कोई बात नहीं, तो यहाँ पे इस तरीके से सारे बाइक्स एंड कार्स एंड ट्रक्स एंड साइकिल और पैदल चलने वाले ये वो ओवरऑल बहुत सारे लोग जो है वो अंधेरी में एंट्री कर रहे हैं। पीक टाइम जो रहता है मेरे अंदाजे से वो है अपना ऑफिस का ड्यूरेशन 9 से 11 सुबह ठीक है। सो ऐसे ड्यूरेशन में लोग यहाँ पे एंटर करते हैं, बहुत सारे लोग यहाँ पे आ जाते हैं। तो सीन क्या होता है पता है, अपने जो ये सेंसर हमने बिठाए हैं, हम जो ये सेंसर हमने बिठा के रखे हैं यहाँ पे, तो इनको मैं सीधा कर देता हूं पहले, अब थोड़ा छोटा कर देते हैं। तो यहां पे हमने बिठा दिए हैं भाई सेंसर्स, तो चलो ये तो इसके नीचे छुप गए, हमने इस तरीके से सेंसर फिट किए ठीक है, एस ई एन एस ओ आर एस अनेकवचन, क्योंकि एक तो फिट नहीं करेंगे। और ये जो सेंसर है ये कंटिन्यूअसली डेटा कलेक्ट करते हैं उन व्हीकल्स का जो अंधेरी में एंट्री मारने वाली है ठीक है। अब ये क्या क्या कलेक्ट करते हैं वो एक बार देखते हैं। अब ये देखेंगे पहले तो इस तरीके से ये इनका एक फाइल बनता है, अलग अलग प्रकार के सेंसर्स हैं, सो अलग अलग फाइल बनते हैं। और जैसे ही किसी व्हीकल ने उन सेंसर को क्रॉस किया तो लेट से उस व्हीकल का एक एंट्री पड़ता है, उसको एक आईडी असाइन किया जाता है इस तरीके से। उसके बाद उस व्हीकल का टाइप डिटेक्ट किया जाता है, डिटेक्टिंग द टाइप ऑफ दैट व्हीकल, मतलब ये टू व्हीलर है फोर व्हीलर है या फिर अपना ट्रक है या फिर और कोई है एरोप्लेन है, सारी चीजें यहाँ पे डिटेक्ट की जाएगी। सो लेट से कार वगैरह थी जो पहली व्हीकल आए, मतलब जो आ रहे हैं, उसके बाद सेंसर को क्रॉस करते टाइम उस बंदे का स्पीड कितना है वो भी देखना है। लेट्स से एक 60 का स्पीड था उस बंदे का ठीक है। और आगे बढ़ते हैं तो इसमें और कुछ डिटेल्स है, लेट्स से अभी इस तरीके के डिटेल्स हम ले सकते हैं कि कितने लोग बैठे थे वगैरह। चलो ये काफी डिटेलिंग में हो गया, और दो लोग बैठे थे बस समझ लो, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग पर्पजेस ये चीज समझ लो। और ऐसे और बहुत सारे फील्ड्स इस डेटा में जा रहे हैं फॉर अ सिंगल व्हीकल ठीक है। तो सिंगल व्हीकल के लिए इतना सब एक एंट्री जा रहा है, और जैसे जैसे व्हीकल्स बढ़ते जाते हैं उनके एंट्रीज भी बढ़ते जाते हैं। फिर यहां से कोई बाइक गया, फिर बाइक पे बाइक का स्पीड क्या था ठीक है, उसके बाद हम बोल सकते हैं कि बाइक पे कितने लोग बैठे थे
उसके बाद या सबसे इंपॉर्टेंट चीज उस गाड़ी का नंबर क्या था वो भी लेट्स से हम बाद में डिटेक्ट करके लगा सकते हैं यहाँ पे इमेज प्रोसेसिंग वगैरह कुछ करके हमने उस तरीके का कुछ लॉजिक लिख दिया. सो इस तरीके की एंट्रीज आ रही है अपने डेटा में और ये है एक प्रकार का डेटा. और कोई दूसरा सेंसर है जो लेट्स से यहाँ पे जैसे ही यहाँ से कोई गाड़ी पास होती है उस गाड़ी का आईडी लेता है 1-2-2 इमेज प्रोसेसिंग वगैरह करके उसका जो वी कैन से नंबर है गाड़ी का जो नंबर है वो डिटेक्ट करके लिख देता है 1-2-1-4 इस तरीके से कुछ तो भी ठीक है. तो इस तरीके के अलग अलग डेटा सेट्स बन रहे हैं इस तरीके का अलग अलग डेटा अपना जनरेट हो रहा है अपने सेंसर्स के थ्रू ठीक है. अभी के लिए थोड़ा इसे डिज्नीलैंड ही कंसिडर करो इस वाले प्रोजेक्ट को ठीक है. जरूरी नहीं है कि ये इंप्लीमेंट होगा लेकिन हमें समझने के लिए ये चीज काफी जरूरी है ठीक है. तो इस तरीके से अलग अलग डेटा सेट अपने बन रहे हैं. अभी इन डेटा सेट्स के ऊपर से अंदर जो है डिसीजन लिया जाएगा कि कौन से बैरिकेड्स किस मतलब अभी लेट्स से मैं बोलता हूं ओपन किया और ओपन करते ही सेंसस वगैरह शुरू किए ओके इतना सारा डेटा अपना आ गया है इतने सारे व्हीकल्स ने एंट्री मार ली है और कौन सी कार है कौन सी बाइक है उस तरीके से हमने बैरिकेड्स डिजाइन कर दी क्योंकि कार यहां से जाओ बाइक यहां से जाओ तुम यहां से जाओ तुम वहां से जाओ ठीक है. उस तरीके के बैरिकेड्स और गलती से कार वाला बाइक्स वालों में घुस गया तो उसका कटेगा चलान ठीक है. सो उस तरीके का भी सिस्टम है तो ओके चलान का भी लेट्स से हम एक डेटा सेट रखते हैं कि रियल टाइम पे जो आजकल चल रहा है कैमरा से डिटेक्ट करके कट करके उसको चलान लगा देते हैं राइट फोटो वगैरह खींच के तो वो वाला सिस्टम हमने यहाँ पे इंप्लीमेंट कर दिया. सो ये चलान वाला है. सो उसमें गाड़ी का आईडी आ जाएगा उसके बाद गाड़ी का जो नंबर है वो आ जाएगा उसके बाद डिटेल आ जाएगा कि कार थी कौन सी कार थी क्या था वगैरह ओवरऑल इस तरीके के कुछ डिटेल्स वहां पे हमें मिलेंगे चलान के डेटा सेट के लिए. और इस प्रोजेक्ट का सक्सेसफुल अकम्प्लिशमेंट ये रहेगा कि अंधेरे में जो पहले ट्रैफिक हो रहा था अभी वो ट्रैफिक कम हो चुका है ठीक है. एंड दिस इज द सिस्टम आवर HTMS प्रोजेक्ट ओके. तो ये प्रोजेक्ट समझ में आ गया सबको क्या है. यस ओके ओके. सूरज जो करण अनुराग शुभम दर्शित सेजल परफेक्ट परफेक्ट गाइस ओके ओके. नेमिल सेज हाउ विल द बैरिकेड एग्जैक्टली वर्क ओके. तो देखो यार ये वाला चीज जो है हमने मतलब बैरिकेड्स वगैरह का जो सीन है ये तो बस एक स्ट्रेटेजी है. सो इसके जगह पे हम कोई और स्ट्रेटेजी भी लगा सकते हैं. सो जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग जो पर्पज है जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग के लिए हम अभी के लिए बस समझ रहे हैं कि ये प्रोजेक्ट है ठीक है. सो बैरिकेड्स का सिस्टम मतलब उसमें दूसरी भी टीम्स वगैरह हम लेके उसे करवा सकते हैं लेकिन दिस इज जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग पर्पज एक सिंपल प्रोजेक्ट जो हमें समझ में आए सबको और उसका डेटा साइड हमें देखना है ठीक है ओके. श्रीनिध सेज चलान का प्लान मस्त है. अरे थैंक यू. कभी कभी लगता है अपन पॉलिटिक्स में चले जाने चाहिए यार या फिर कभी कभी ऐसा लग रहा है कि गवर्नमेंट एग्जाम दे के कुछ तो भी बन जाए तो ये वाला प्लान हम लेके आएंगे जरूर डेफिनेटली. हाँ अपने नसीब में कहा भाई हम अपना अपना कीबोर्ड पे उंगलियां पटकने वाले गरीब लोग हैं ठीक है. हम सिर्फ सजेस्ट कर सकते हैं ओके ओके. सो नाउ सीन ऐसा है कि इस प्रोजेक्ट के लिए ये सारी चीजें जो दिख रही है ना डेटा जनरेट हो रहा है मस्त तरीके से उसको प्रोसेसिंग होके एक डेटा सेट बन रहा है उसके बाद लगे चलान का डेटा सेट दूसरा बन रहा है ऐसा लग नहीं रहा. बहुत सारी चीजें मतलब बहुत आइडियल तरीके से हो रही है राइट. बहुत ही आइडियल ही नहीं हो जा रहा है ये मतलब सब एकदम सुकून से चल रहा है राइट. सब बहुत ही मजेदार चल रहा है भाई. डेटा सेट बन रहे हैं डेटा ले रहे हैं सेंसर एंड सब मजे में चल रहा है. अपनी जिंदगी में कोई पंगा नहीं है सब चंगा सी. लेकिन क्या लगता है
कैसा चलता है, वो एक एडवर्टाइज था कोई तो भी, क्या असली जिंदगी में ऐसा होता है? ओके अनुराग सर इज नहीं, तो असली जिंदगी में क्या बोलते हैं, इश्यूज आएंगे, पंगे हो जाएंगे, डेटा में कोई तो भी एंट्री नहीं आया, कोई तो भी करप्ट रिकॉर्ड आ गया, कुछ तो इश्यू हो गया, और हम यहाँ पे सिर्फ अंधेरी की बात कर रहे हैं। अंधेरी छोड़ने के बाद बाहर अंधेरी के साइड में कौन सा इलाका है? अंधेरी के बाद क्या लगता है, अंधेरी के बाद क्या आता है, कोई बताएगा? ओके आरे फॉरेस्ट, ओके विले पार्ले, ओके विले पार्ले आता है। सो इसके लिए भी तो एनालिसिस करना है, राइट? विले पार्ले हो गया, जोगेश्वरी हो गया, इसके लिए भी तो हमें एनालिसिस करना है, राइट? अगर इसके लिए एनालिसिस नहीं करेंगे तो सिर्फ अंधेरी के लिए थोड़ी हमने प्रोजेक्ट डिजाइन किया है, हमने ओवरऑल मुंबई के लिए किया है, राइट? सो अभी मैं एक एक लेयर करता हूं, जैसे अपने प्याज के ऊपर एक एक लेयर होता है ना, एक एक लेयर अनफोल्ड करते हैं, ठीक है? शुरुआत हमने की है अंधेरी से, इंप्लीमेंटेशन की, ठीक है? सो यहां पे मैं लिख देता हूं अंधेरी, ठीक है? अंधेरी शुरुआत की है, लेकिन क्या बोलते हैं, ये प्रोजेक्ट सिर्फ अंधेरी के लिए नहीं है, ये प्रोजेक्ट पूरे मुंबई के लिए है। नो फिल करता हूं, यस प्रोजेक्ट पूरे मुंबई के लिए है। ये प्रोजेक्ट काफी बढ़िया चल गया, तो स्टेट गवर्नमेंट ने बोला ठीक है चलो भाई हमको करवाना है ये पूरे स्टेट में, पुणे वगैरह औरंगाबाद जो जहाँ पे मैं रहता हूँ वहां पे भी काफी ट्रैफिक का इश्यू हो जाता है कभी कल, तो वहां पे भी महाराष्ट्र ओवरऑल स्टेट में ही लगा दो। उसके बाद फिर बोले कि नहीं ठीक है स्टेट में सक्सेसफुल हो गया, चलो इसे पूरे इंडिया में लगा दो। नाउ अब बताओ सेंसर कितना डेटा जनरेट करेगा, ओवरऑल डेटा कितना जनरेट होगा, कहाँ कहाँ जनरेट होगा, अंदाजा लगा सकते हो? नाउ जो डेटा जनरेट होगा, कैन आई कॉल दैट डेटा एज बिग डेटा? यस विनय सेज यस, शुभम, शुभम सेज यस। नाउ अब जो डेटा होगा जनरेट वो है ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा, बहुत बड़ी साइज का डेटा, क्योंकि एरिया वाइज हम सेंसर लगाते हैं, सेंसर से डेटा कलेक्ट होता है, फिर वो डेटा लेट्स से मर्ज होता है, देन प्रोसेस होता है, फिर उसके ऊपर से डिसीजंस बनते हैं। सो दिस इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा। अब हम बात कर रहे हैं ओवरऑल इंडिया की, पूरे इंडिया में ये डेटा आ गया और एक ही कंपनी है और अपना जो सॉफ्टवेयर है वो जोरों शोरों से चल रहा है, HTMS लैंग्वेज के जैसे साउंड कर रहा है अपना एक क्या बोलते हैं प्रोजेक्ट, हेवी ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम। अभी ये चीज हो रही है बहुत ही आइडियली, वो नहीं रहता कि शेख चिल्ली के सपने रहते हैं, देखो मैं बड़ा होऊंगा, मैं बिजनेस करूंगा और बिजनेस करके मैं करोड़ों रुपया कमाऊंगा, करोड़ों रुपया कमा के मैं क्या बोलते हैं जुहू पे बंगला खरीदूंगा, या फिर वो कौन सा रिंग रोड है वहां पे, नहीं क्या सी फेसिंग वगैरह खरीदूंगा मैं, मस्त ऑडी होगा मेरे पास वगैरह, राइट? उस तरीके का ये भी एक ड्रीम है। दिस इज ऑल्सो अ ड्रीम एज लॉन्ग एज यू डोंट हैव प्रॉपर एक्सपर्टीज, या फिर एज लॉन्ग एज यू डोंट हैव प्रॉपर रिसोर्सेस। अभी इस प्रोजेक्ट के कॉन्टेक्स्ट में हम समझते हैं, अपना पूरा अगला सेशन जो है वो इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट हम किस तरीके से कर सकते हैं, और इसमें डेटा साइंटिस्ट का, डेटा इंजीनियर का और हडूप एडमिनिस्ट्रेटर का क्या रोल होगा, इस पॉइंट के अराउंड रिवॉल्व करेगा। तो शुरुआत करते हैं, शुरू से शुरू करते हैं प्रोजेक्ट का। मैं समझता हूँ आप लोगों को समझ में आ गया है किस तरीके से काम चल रहा है, किस तरीके से ओवरऑल टास्क जो है वो एग्जीक्यूट हो रही है। अभी सबसे बड़ा यहाँ पे पंगा ये है कि सेंसर्स, ठीक है, सेंसर्स से डेटा कलेक्ट करना, सेंसर्स से डेटा कलेक्ट होना। अभी अगर हम ओवरऑल लेट से इंडिया की बात करें, फिर चलो मुंबई की बात करते हैं। सो मुंबई में ही अगर लेट से अपने 5,000 सेंसर्स हैं, जस्ट अज्यूम, ठीक है,
मुंबई में ही 5000 सेंसर्स हमने लगवा दिए, और सेंसर्स का जो डेटा है वो अलग अलग फाइल्स में बनता है, ये एक फाइल हो गया, ये दूसरा फाइल हो गया, ये तीसरा फाइल हो गया, मतलब अलग अलग प्रकार के सेंसर्स हैं और अलग अलग प्रकार के सेंसर अलग अलग वी कैन से ये डिटेक्ट करते हैं, क्या बोल सकते हैं हम, अलग अलग टाइप का डेटा डिटेक्ट करते हैं। अभी एक जो सेंसर है वो स्पीड वगैरह डिटेक्ट करता है, कौन सा गाड़ी था, क्या था वगैरह, राइट। सो जिस तरीके से हमने रिकॉर्ड देखा, 122 नंबर पे एक कार आई थी, कार में 3 लोग बैठे थे और इस कार का जो स्पीड था वो था 60 mph वगैरह समथिंग, इस तरीके का इस गाड़ी का स्पीड था। और हम बोल सकते हैं कि या ठीक है, और बहुत सारे डिटेल्स इसमें। तो फर्स्ट टेल मी, ये जो डेटा यहां पर जनरेट होगा, ये डेटा हमें कहीं ना कहीं पे स्टोर तो करना पड़ेगा, व्हाट डू यू थिंक? स्टोर करना पड़ेगा उस डेटा को, इफ यू वांट टू प्रोसेस दैट डेटा यू हैव टू स्टोर दैट डेटा समवेयर, राइट? ओके, श्रीपाल सेज यस, वी हैव टू स्टोर दैट डेटा, ओके, करण सेज यस। तो सीन ऐसा होता है कि यहां से वो डेटा जनरेट हुआ, सेंसर से वो डेटा का फाइल जनरेट हुआ और ऑन द रियल टाइम बेसिस हमने उसे मूव किया एक बड़े स्टोरेज पे, ठीक है, दिस इज अ ह्यूज स्टोरेज जहां पे हम इसे पोस्ट मत क्या बोलते हैं हम इसको रखेंगे। सो ये जो डेटा है उठाया और यहां पे रख दिया। सो इसको थोड़ा अलग कलर देता हूं तो ये जरा अलग तरीके से स्टैंड आउट करेगा, ओके, ग्रेडियंट फील, ओके, चलो, ये है अपना डेटा। नाउ फर्स्ट टेल मी, सेंसर्स ने डेटा कलेक्ट किया है ये वाला, क्या ये चीज जरूरी है कि ये डेटा 100% एक्यूरेट रहेगा? व्हाट डू यू थिंक, विल दिस डेटा बी 100% एक्यूरेट? ओके, धर्मेंद्र सेज नो, ओके, करण सेज नो, छोटा सा ग्लिच आ जाता है, छोटा सा कुछ डिटेक्ट करने में पंगा हो जाता है, या फिर क्या बोलते हैं अपना कैमरे पे किसी ने पत्थर मार दिया, कुछ हो गया वगैरह समथिंग ऑल, तो जरूरी नहीं है, इट इज नॉट एट ऑल नेसेसरी कि ये डेटा सही रहेगा। दिस डेटा विल कंटेन समथिंग कॉल्ड इम्प्योरिटी और समथिंग कॉल्ड इनकंसिस्टेंसी, व्हाट एवर यू वुड लाइक टू कॉल इट। सो it will consist some amount of inconsistency. Inconsistency इस केस में क्या हो सकता है, just take one example. मैं बोलता हूं कि ठीक है, गाड़ी आ रही है आ रही है आ रही है, सेंसर के पास आ गई, सेंसर ने उसका स्पीड डिटेक्ट किया और सेंसर उसका स्पीड डिटेक्ट करता है 100 mph, इस तरीके का स्पीड हो गया उसका, फिर सेंसर में कुछ तो भी गफला हो गया वो पर्टिकुलर सिचुएशन पे, तो सेंसर ने गलत स्पीड उसका डिटेक्ट कर लिया, ठीक है, तो इज इट अ वैलिड स्पीड ऑफ अ व्हीकल? यस, अनुराग सेज नो, करण सेज नो, जो सेज नो, विनय सेज नो, धर्मेंद्र सेज नो, श्रेन सेज नहीं। अगर ये स्पीड किसी व्हीकल का है तो हमें प्लैनेट टू प्लैनेट ट्रैवल करने के लिए भी अपनी पल्सर निकालने की जरूरत पड़ जाए, राइट? ये स्पीड किसी व्हीकल का नहीं है, तो ये रिकॉर्ड वैलिड तो नहीं है। अब हमारे पास रिजल्ट आता है, हमारे पास क्या बोलते हैं इस तरीके का डेटा आ जाता है कि यार ये कौन सी स्पीड पे चल रहा है ये, ठीक है, हमें दिक्कत समझ में आ गया कि ये वैलिड है नहीं है, इनवैलिड है। और अगर लेट्स से मैं देख रहा हूं कि 3 बजे से लेके 5 बजे तक जो गाड़ियां अंधेरी के अंदर जिन्होंने एंट्री की है उनका एवरेज स्पीड क्या है, इफ आई वॉन्ट टू कंप्यूट दिस वैल्यू ऑफ एवरेज स्पीड, ठीक है, सो नॉर्मली गाड़ियों का जो स्पीड रहेगा वो ऐसा रहेगा, कोई 30 से चल रहा है, कोई 25 से चल रहा है, कोई 45 से चल रहा है, कोई लेट्स से 60 से चल रहा है, और किसी के पास लेट्स से वो KTM वगैरह जैसी गाड़ी है वो बंदा लेट्स से ज्यादा 70 से चल रहा है।
और इन बिटवीन आपका ये वैल्यू आ जाता है 1999999. नाउ इफ आई वॉन्ट टू कंप्यूट एवरेज स्पीड ऑफ व्हीकल्स विच इंटर्ड अंधेरी फ्रॉम 3 PM टू 5 PM, अगर ये रिकॉर्ड मेरे डेटा सेट में रहता है और इस तरीके से ये एवरेज वैल्यूज कैलकुलेट करने के लिए इंक्लूड होता है, तो क्या मेरा एवरेज स्पीड का कंप्यूट किया हुआ वैल्यू सही निकलेगा? यस और नो? ओके, धर्मेंद्र सेज नो, शुभम सेज नो, श्रीपाद सेज नो, परफेक्ट. ओके, जो सेज नो, श्रुति सेज नो, बिल्कुल नहीं. एवरेज स्पीड का वैल्यू जो है वो सही निकलने का कोई सवाल ही नहीं. अब उसको सही निकलने का सवाल इसलिए नहीं है क्योंकि ये वैल्यू बहुत ही बड़ा है और ये अपने एवरेज स्पीड जो हम कंप्यूट करना चाहते हैं उसमें ये क्या बोलते हैं इश्यूज लेके आ रहा है. तो पहली बात तो ये सेंसर में जो डिटेक्ट करना था, जो होना था, वो तो हो चुका है, राइट. लेकिन इस वैल्यू को हम अपने डेटा में नहीं रख सकते व्हाइल कंप्यूटिंग. So what we have to do, we have to eliminate this record. Now if I eliminate this record, अगर ये record को eliminate करता हूं, then जो मेरा average speed है, क्या उसकी degree of accuracy बढ़ जाएगी? Yes, Dharmendra says yes. कि अगर उस record को हम eliminate कर देते हैं तो उसका accuracy बढ़ जाएगा definitely. ये हो गया एक प्रकार कि एक इनवैलिड रिकॉर्ड ने आपके डेटा सेट में एंट्री मार दी है. दिस थिंग यू हैव टू नाउ इलिमिनेट. ये चीज आपको इलिमिनेट करना पड़ रहा है. सेकेंड थिंग ये ऐसा हो गया कि लेट्स से कोई तो भी बाइक्स वगैरह थी, कोई तो भी गाड़ियां वगैरह थी, उनका कुछ रिकॉर्ड वो कंप्यूट नहीं कर पाया, सो नल वैल्यूज इंटर हो गई है. कि चलो उनका डेटा अपना सेंसर पकड़ नहीं पाया तो नल वैल्यूज हो गई है. तो इन नल वैल्यूज के साथ भी हमें डील करना पड़ेगा, ठीक है. सो नल वैल्यूज आ रही है उसको कुछ तो भी हम आइदर वी कैन इलिमिनेट देम. अगर लेट्स से वो डेटा उतना इंपॉर्टेंट नहीं है तो आइदर वी कैन इलिमिनेट दीज नल वैल्यूज, और अगर इंपॉर्टेंट है तो हम इसके लिए कोई ना कोई लॉजिक लिख देंगे, ठीक है. So, पहला केस ये था कि डेटा करप्ट हो गया. दूसरा केस ये था कि एक सर्टन अमाउंट ऑफ डेटा आया, एक सर्टन अमाउंट ऑफ डेटा चला नहीं चला तो पंगा हो गया, उस तरीके का कुछ इशू हो गया. या फिर तीसरी बात इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि कुछ जगह के सेंसर्स बंद पड़ गए तो उतने एक टाइम ड्यूरेशन का डेटा नहीं था, सो वी हैव टू मैनेज, वी हैव टू मेक अप समथिंग फॉर दैट. सो इस तरीके के एरर्स जो है वो अपने इस प्रोजेक्ट में आने के जो चांसेस है वो बहुत ज्यादा है, राइट. यहां पे बहुत ज्यादा क्वांटिटी में उस तरीके के एरर जो है वो आ सकते हैं. नाउ व्हाट वी हैव टू डू इज वी हैव टू डील विद दीज एरर्स. अब इनके साथ डील करना है. और उसके बाद सीन ऐसा है कि अलग अलग प्रकार के सेंसर है, अलग अलग प्रकार का डेटा जनरेट कर रहे हैं. सो उनमें से एक सेंसर जो है वो कैमरा रिलेटेड सेंसर है, तो वो क्या करता है, बाइक या फिर कार जो है जिसको आईडी असाइन किया गया है उसको डिटेक्ट करके उसको मार्क करता है, और मार्क करके उसका जो गाड़ी का नंबर है वो एक्सट्रैक्ट करता है, और एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये वाला एक डेटा सेट बनता है. लेट्स से जो एक गाड़ी थी, मैं बोलूंगा 122 नाम की, उसमें एक कार थी. सो कार वगैरह और कितने लोग थे वगैरह वो यहाँ पे नहीं, यहाँ पे स्पीड रिलेटेड डेटा नहीं है, यहाँ पे है 8225 8275. उसके बाद हम बोलेंगे आगे रहेगा लेट्स से उस गाड़ी का कलर क्या था, हम बोलेंगे लेट्स से रेड कलर की कार, मतलब बहुत ही थर्ड क्लास चॉइस थी उसकी गाड़ियों के कलर के मामले में, ऐसा हम बोल सकते हैं. यहाँ पे कोई रेड के फैन तो नहीं है ना, अगर रहे तो मुझसे नफरत मत करना, लेकिन मैं रेड से नफरत करता हूँ व्हेन इट कम्स टू बाइक्स या फिर कार. हाँ, RS 200 अच्छी लगती है, लेकिन और कोई गाड़ी रेड कलर में अच्छी नहीं लगती. सो वो भाई के रेड कलर की कार है. एंड और क्या बोल सकते हैं हम, उसका एक नॉर्मल डिस्क्रिप्शन वगैरह जो अगर है कुछ तो. सो इस दिस काइंड ऑफ डेटा व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू ज्वाइन दिस डेटा विद दिस डेटा एंड यू हैव टू जनरेट वन
डेटा सेट जिसमें ये गाड़ी का स्पीड भी है और गाड़ी का नंबर भी है और गाड़ी का कलर भी है. सो यू हैव टू मर्ज इट यहाँ पे. इस तरीके से आपको डेटा सेट बनाना है. 1 to 2 है, कार है, उसका नंबर जो है वो है 8275. उसके बाद लेट से उसका कलर जो है उस गाड़ी का, वो कलर जो है दैट कलर इज रेड. उसके बाद हम बोल सकते हैं कि उसका स्पीड क्या है. सो स्पीड भी आ गया, कलर भी आ गया, नंबर भी आ गया. और ये अलग अलग सेंसर ने कनेक्ट कलेक्ट किया हुआ डेटा था, लेकिन वी जॉइंट दिस डेटा सेट विद दिस डेटा सेट. तो अगर इस डेटा सेट में पंगे हो सकते हैं पहले वाले, दूसरे वाले में भी पंगे हो सकते हैं. सबसे पहले इन दोनों में जो पंगे हुए हैं इनको हमें हैंडल करना पड़ेगा. इनके पंगे हैंडल करने के बाद हमें एक डेटा सेट जनरेट करना पड़ेगा इन दोनों को ज्वाइन करके. दिस डेटा सेट विल कंटेन वी कैन से द रिजल्ट्स ऑफ दिस वन एंड दिस वन. सो ओवरऑल स्पीड भी रहेगा और उस गाड़ी का नंबर वगैरह भी रहेगा. तो वॉट वी हैव टू डू इज वी हैव टू ज्वाइन मल्टीपल डेटा सेट्स. ठीक है, ज्वाइन कर लिया है डेटा सेट्स को वगैरह. अब यहां पे अपना रोल क्या है? नाउ यहां पे रोल जो है अपना वो काफी सिंपल है, काफी हम बोल सकते हैं इंटरेस्टिंग है. रोल ये है कि हमें पहली बात जब हम यहां पे डेटा ले रहे हैं अपने सिस्टम में, अपने बड़े ह्यूज स्टोरेज जो है उस ह्यूज स्टोरेज में जब हम डेटा ले रहे हैं, तो पहला तो चलो आपने रॉ फाइल्स वगैरह ले ली, कुछ तो भी आपने कर लिया. उसके बाद लेट्स से ये है सेंसर वन का डेटा, ये है सेंसर टू का डेटा. ठीक है, फिर इस डेटा को आप क्लीन करते हो. ठीक है, सो क्लीन करने के बाद लेट्स से हम क्या करते हैं, हम इनका कलर थोड़ा चेंज करवाते हैं. सो कलर क्या दें इनको, कलर क्या दें? ओके चलो कलर हम देते हैं. ओके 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 चलो ये वाला दे देते हैं. ठीक है, सो ये थे अपने, अच्छा ये तो उल्टा दिख रहा है. ठीक है ओके चलो कोई बात नहीं, समझ लो बस कि ये अपने इनकंसिस्टेंसीज वाले डेटा सेट थे और ये अपने क्लीन डेटा सेट है, कि यहाँ पे हमने उस डेटा को क्लीन करवा लिया है अभी. अब क्लीन करने के बाद हमने क्या किया, इन दो डेटा सेट्स को हमें ज्वाइन करना पड़ा. ठीक है, अब इन दो डेटा सेट्स को मैंने कर दिया है ज्वाइन. अब इन दो डेटा सेट्स को ज्वाइन किया. सो अभी इनकी जरूरत नहीं है तो इनको उड़ा दिया तो भी चलेगा, या फिर अगर आपको बैकअप में रखना है तो बैकअप में रख लो, कोई पंगा नहीं है. सो दो डेटा सेट्स क्लीन किए हुए और उनका ज्वाइन किया हुआ जिसमें सारा डेटा है वो एक डेटा सेट. ठीक है, तो अभी इस तरीके से हमने डेटा को क्या बोल सकते हैं, मर्ज किया. नाउ अब जो ये डेटा बना है, अब जो ये डेटा बना है इसके ऊपर मेरे ख्याल से मैं एनालिसिस जो है वो कर सकता हूं. इसके ऊपर से मैं इसको मैं प्रोसेस कर सकता हूं, आगे एनालिटिक्स कर सकता हूं इसके ऊपर, राइट. और जो अपना पुराना डेटा था जिसमें कुछ इनकंसिस्टेंसीज थी, सो कैन यू टेल मी क्या हम इस डेटा को प्रोसेस कर सकते हैं? कैन वी प्रोसेस दिस इनकंसिस्टेंट डेटा, यस और नो? नो सर, नो हम नहीं कर सकते. ठीक है, लेकिन जैसे ही अपना क्या बोलते हैं क्लीन करवा के हम ज्वाइन करते हैं, उसके बाद हम उस डेटा को प्रोसेस कर सकते हैं. नाउ इट इज रेडी फॉर प्रोसेसिंग. ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है ऑफ वी कैन से प्रोसेसिंग द डेटा और इसको एक पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में लेके आना एंड नाउ मेकिंग इट रेडी फॉर द एनालिसिस पर्पजेस, दिस इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर डेटा इंजीनियर. Does this look simple? क्या ये आसान लग रहा है? Yes? ऐसे perspective की बात है, किसी को आसान लगेगा, किसी को मुश्किल लगेगा. ठीक है, so some might feel that कि ये काफी मुश्किल है, some might feel कि ये काफी आसान है. तो scene ये है कि ये काम है, लेकिन ये काम करने में भी कुछ difficulties है.
जैसे हमने एकदम पहले देखा था, एकदम पहले आपका कंपनी है, बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा आ रहा है, ट्रांसफर रेट का पंगा हो रहा है, और बहुत सारी चीजें यहाँ पे हो रही है, तो पंगे होते हैं, इश्यूज होते हैं। इस चीज को एड्रेस करने के लिए देयर इज वन फ्रेमवर्क जो कि यूज किया जाता है और उसके बारे में आपने पढ़ा भी होगा। यस, उस फ्रेमवर्क का जो नाम है, द नेम ऑफ दैट फ्रेमवर्क इज हडूप। जिंदगी में सबसे पहले जब मैंने ये नाम सुना था तो मैं हंसते हंसते फर्श पे लेट गया था कि अरे ऐसा भी कोई चीज होती है क्या ये कौन बनाता है, राइट? इस तरीके की चीजें होती है। मैं बहुत हंसा था इस चीज पे जब मैं कॉलेज में था मेरे, कि भाई ये भी कोई नाम हुआ, हडूप क्या है। लेकिन ये जो भाई साहब है जिन्होंने ये बनाया है, जिनका नाम है डक कटिंग, उनके बच्चे का एक खिलौना था जो हाथी था, सो उस खिलौने के ऊपर से ये नाम आया है हडूप। ठीक है, अब हडूप एग्जैक्टली करता क्या है और डेटा इंजीनियर्स जो है वो हडूप को किस तरीके से यूज करते हैं, एंड नॉट जस्ट हडूप, देयर आर अदर फ्रेमवर्क्स एज वेल जिनके बारे में हम एक छोटा छोटा इंट्रोडक्शन लेंगे, छोटी छोटी हम क्या बोलते हैं, बस उसका यूज कहाँ पे होता है ये चीज हम देखेंगे। हडूप हो गया, लेट्स से स्पार्क, देयर इज समथिंग कॉल्ड स्पार्क, देयर इज समथिंग कॉल्ड काफ्का। ठीक है, हडूप है, स्पार्क है, काफ्का है, एंड हाउ दीज थिंग्स आर यूज ओवरऑल और डेटा इंजीनियर्स की लाइफ किस तरीके से आसान करते हैं, इस पॉइंट के ऊपर हम डिस्कस करते हैं। तो यस, सबसे पहले मुझे बताओ ब्रेक वगैरह लेना है किसी को? यस, ब्रेक वगैरह अगर किसी को लेना है तो लेट मी नो। ओके, धर्मेंद्र सेज यस, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, मैं नहीं चाहता कि आप बोर हो जाओ और बाद में गालियां दो कि ये बंदे ने हमको 2-3 घंटे पका दिया। ठीक है, सो यस, लेट्स टेक ब्रेक फॉर, लेट्स टेक ब्रेक फॉर, ब्रेक फॉर, ब्रेक फॉर 10 मिनट्स। 10 मिनट के बाद आते हैं और उसके बाद अपना डेटा साइंटिस्ट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज और हडूप, स्पार्क और काफ्का जो है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, 2-3 पॉइंट्स है, 2-3 चीजें हैं, इनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो अभी हो रहे हैं राइट 5:30। मैं होप करता हूं कि आप सब मिलेंगे 5:40 पे। ठीक है, ओके, धर्मेंद्र सेज यस, दैट्स अमेजिंग, ओके, थैंक यू बॉस, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। ठीक है, सो 5:30 हो रहे हैं, मैं होप करता हूं कि आप सब 5:40 को आ जाएंगे। ठीक है, सो लेट्स टेक अ स्मॉल ब्रेक, 10 मिनट का जो ये ब्रेक मिल रहा है, इस ब्रेक में भूल जाओ कि आप कोई सेमिनार अटेंड कर रहे हो और जिंदगी के मजे लो, 10 मिनट के बाद वापस आओ और डिस्कस करते हैं। ठीक है, ओके, विनय सेज प्लीज शेयर पीपीटी आफ्टर ऑल कंप्लीट, ओके ओके, डोंट वरी भाई, सब मिलेगा, डोंट वरी, सारी चीजें आ जाएगी। ठीक है, ओके, सो लेट्स टेक ब्रेक, तो मैं अभी के लिए थोड़ा सा गायब हो जाता हूं, हम मिलेंगे 10 मिनट में। ओके, चलो बाय।
Is everyone here? Yes, sir. Okay. Suraj, Krishna. Okay. बढ़िया. Okay. तो अभी हम ज्यादा क्या बोलते हैं, ज्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं जाते या फिर ज्यादा वक्त भी नहीं लूंगा मैं आपका. लेकिन जो एक नॉर्मल चीज है, नॉर्मल जो एक अपना डिस्कशन का पॉइंट है आज का, कि एग्जैक्टली डेटा इंजीनियर का काम क्या होता है. सो डेटा इंजीनियर का काम आपको समझ में आ गया. डेटा को कलेक्ट करना, कलेक्ट करने के बाद उस डेटा के अंदर जो इम्प्यूरिटी है उसको हटाना, डेटा सेट्स वगैरह को ज्वाइन करना, और एक्शनेबल डेटा जिसके ऊपर हम एनालिसिस कर सकते हैं, इस तरीके का डेटा प्रोड्यूस करना, इस तरीके का डेटा हमें हम बोल सकते हैं कि डिलीवर करना है आगे. सो दैट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ अ डेटा इंजीनियर. फिर उसके ऊपर आगे एनालिसिस करना, मशीन लर्निंग के मॉडल्स रन करना, एक्सप्लोरेटरी एनालिसिस वगैरह, दिस ऑल थिंग्स आर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ योर डेटा साइंटिस्ट. ठीक है, तो ये दो रोल्स है और इन दो रोल्स में काफी डिफरेंस है. ठीक है, एंड बहुत बार डेटा इंजीनियर को, डेटा साइंटिस्ट को एक दूसरे के साथ कंफ्यूज किया जाता है. अभी मैं आपको बताऊंगा कि डेटा साइंटिस्ट वो काम किन टूल्स की मदद से करता है और उन टूल्स का हम बोलते हैं बेसिक मंत्र क्या है, बेसिक हम बोल सकते हैं कि उनका मोटो क्या है. तो सीन ऐसा है कि एक अकेला, हमने बचपन में एक कहानी पढ़ी थी कि लाठियां दी, एक लाठी दी तोड़ दी, दूसरी लाठी दी तोड़ दी, तीन लाठी तोड़ दी, लेकिन चार पांच लाठियां अगर हमने जोड़ दी और वो दी, और जब उन्हें तोड़ने के लिए कहा तो क्या वो लाठियां टूटी? यस, बचपन में हमने कहानी सुनी है, राइट? एकता वगैरह समथिंग कि अगर सब एक रहे तो टूटती नहीं है, राइट? जो सेज नो, लाठियां नहीं टूटी थी, राइट? सो हम बोल सकते हैं कि एक अकेला पावरफुल बंदा तो पावर किसमें ज्यादा है, एक अकेले बंदे में या 10 एवरेज बंदों में कलेक्टिवली? ओके, 10 लोग जो है उनमें डेफिनेटली जो ताकत है वो ज्यादा रहेगी. एंड यहां पे ओके, जस्ट अ मिनट, क्या ये आपको अच्छा? अनुराग सेज एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना. ओके, परफेक्ट. एक अकेला थक जाएगा मिलकर बोझ उठाना. ये एकदम क्या बोलते हैं, इन सिस्टम्स जो मैंने ऊपर लिखी है इन पे ये चीज अप्लाई होता है. तो यहाँ पे दो तीन चीजें हैं, जो दो तीन टर्मिनोलॉजीज है मैं बोल सकता हूं. डिस्ट्रीब्यूटेड स्टोरेज एंड डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग. तो वी हैव डिस्ट्रीब्यूटेड स्टोरेज, वी हैव डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग, और इन दोनों चीजों को हैंडल किया जाता है. अभी डिस्ट्रीब्यूटेड स्टोरेज मतलब क्या, एक ही कंप्यूटर पे, अभी जैसे अपना, आपने कंपनी जो शुरू किया था, बोलना मत, ठीक है, आपने कंपनी शुरू किया है यहाँ पे. तो एक कंपनी जो आपने शुरू किया है, उस कंपनी के पास एक ही अगर तगड़ा सर्वर है तो एक ही सर्वर की डिस्क पे वो सारा डेटा आपका स्टोर्ड रहेगा. लेकिन अगर आपके पास इस तरीके के बहुत सारे सर्वर्स हैं जो एक साथ मिलके काम करते हैं डेटा को इंजेस्ट करवाने का, तो एक सिस्टम जो है वो 100 Mbps से डेटा ले रही है, तीन सिस्टम जो है वो 300 Mbps से डेटा लेगी, जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल ये चीज हम कंसिडर करते हैं. ठीक है, तो इस तरीके से भी यहाँ पे काम चलता है. और प्रोसेसिंग की अगर बात करें तो भी बहुत ज्यादा ह्यूज स्केल पे हम उसको पैरेलली कर सकते हैं कि ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है, ये भी काम कर रहा है. तो आप में से बहुत सारे लोग जिम में गए होंगे, जिम में होते हैं अपने तगड़े बॉडी बिल्डर्स वगैरह होते हैं, राइट? सो जिम में जाने के बाद काफी तगड़े बॉडी बिल्डर्स वगैरह होते हैं और उनका ऐसा रहता है कि एक बंदा है वो 50-50 kg उठा रहा है, 80-80 kg उठा रहा है, देख के हमारे इंडिकेटर लग रहे हैं. So, उस बंदे को अगर मैं बोलूंगा कि भाई तुझे 500 केजी उठाना है, तो क्या वो उठा सकता है? व्हाट डू यू थिंक? नो सर, नहीं उठा पाएगा. 500 केजी का जो बोझ है वो उससे नहीं उठेगा. लेकिन
अगर मैंने ऐसा कोई सिस्टम बनाया जिससे 10 लोग मिलके एक साथ 500 केजी खींच सकते हैं, तो क्या वो चीज पॉसिबल है? यस यस सर या सो दैट थिंग इज पॉसिबल. तो दिस थिंग इज कॉल्ड एज डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग, कि हम प्रोसेसिंग को हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया. एंड व्हेन इट कम्स टू बिग डेटा, ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा की जब हम बात कर रहे हैं, तो एक अकेला कुछ नहीं कर सकता, ठीक है? सो वी हैव टू डिस्ट्रीब्यूट द स्टोरेज एज वेल एज प्रोसेसिंग बिटवीन दीज सिस्टम्स. और उसके लिए जो अपने ये फ्रेमवर्क है, अपना हडूप हो गया, स्पार्क हो गया, और चलो काफ्का तो हम आज नहीं डिस्कस करते हैं, तो ये फ्रेमवर्क्स इस चीज को वी कैन से हैंडल कर सकते हैं. और दैट्स व्हाई डेटा इंजीनियर्स वर्क विथ हडूप हो गया, स्पार्क हो गया, हाइव वगैरह, ये सारे टूल्स हैं, ओवरऑल इकोसिस्टम है इस हडूप का एक, जिसके बारे में हम फिर कभी बात करते हैं. तो मैं समझता हूँ कि आज के लिए इतना इन्फॉर्मेशन या फिर इतना ड्यूरेशन जो है वो इनफ रहेगा. तो यस, आज का सेशन हम यहीं पे ख़त्म करते हैं. अगर किसी को डाउट्स वगैरह है तो वो पूछ सकते हैं. ओके, ज्ञानेंद्र सर, डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर कमोडिटी हार्डवेयर, परफेक्ट, लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा, आरडीडी, ओके. सोनू सर, यूनियन इट्स स्ट्रेंथ, बढ़िया. ओके ओके यस, एनी डाउट्स? ओके, शार्दुल सर ऑल्सो, सर व्हाट इज रन टाइम एंड मिडलवेयर इन क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विसेस? ओके ठीक है, तो भाई इसके बारे में हम फिर कभी बात करते हैं. अभी का अपना सेशन जो है उसके रिलेटेड पहले देख लेते हैं. Anyone has any doubts? Then yes. Hello, sir. Yes. Firstly, hello, sir. I'm Sejal Agarwal. Firstly, I would like to thank you, sir, for your valuable guidance. I hope each one of us now has a clearer idea about what BDA is and can make better career choices based on our guidance. Now we will move on to the Q&A session. I request all the participants who wish to ask their question to please raise their hands. The question should be relevant to the topic discussed. Also, please note that while asking the question, unmute yourself. I would like Atharva Kulpe to ask his question. Good evening, sir. Good evening. How can we excel with big data analytics in future after completing BE? Okay. So BE complete करने के बाद आगे कैसे बढ़ें, big data में किस तरीके से करियर बनाएं? तो first thing is कि you should be good with the basics. ठीक है. So अगर big data में आपको जाना है, then there are few basics जो आपको आने चाहिए. और उनमें है, सबसे पहले अगर हम कोर से स्टार्ट करते हैं, तो जावा और स्काला, या फिर स्काला को अभी कुछ क्या बोलते हैं, एक बढ़िया प्रेफरेंस है, स्काला को एक अच्छा मार्केट है इस वक्त. तो स्काला हो गया, पाइथन हो गया, इनका पहले आप नॉलेज लीजिएगा. और उसके बाद अगर बिग डेटा में आपको डायरेक्ट एंट्री नहीं मिलता है, ठीक है, तो यू कैन गेट इन टू अ फील्ड विच इज रिलेटेड टू डेटा, लेकिन डेटा एंट्री में नहीं घुसना है, ठीक है? सो फील्ड विच इज रिलेटेड टू डेटा मतलब आप SQL डेवलपर बोल के वगैरह ज्वाइन कर सकते हो, या फिर ETL के प्रोसेस में आप ज्वाइन कर सकते हो. सो ETL डेवलपर हो गया, SQL डेवलपर हो गया, या फिर अगर प्रोग्रामिंग के साइड में आप जा रहे हो, तो जावा डेवलपर, स्काला डेवलपर, इस तरीके की डेजिग्नेशंस को आप पहले टारगेट करो, ठीक है? एक बार वंस यू आर इनटू द इंडस्ट्री और आपका जो एक्सपीरियंस है इट इज रिलेवेंट एंड इट इज पैरेलल विद बिग डेटा एनालिटिक्स, देन यू कैन रिक्वेस्ट द फर्म टू स्विच यू इन बिग डेटा. सो आपको स्विच कर दिया जाएगा बिग डेटा में, या फिर अगर आप फर्म ही स्विच करते हो, देन ऑल्सो यूर एक्सपीरियंस इज क्वाइट रिलेवेंट वेन इट कम्स टू बिग डेटा एनालिटिक्स, ठीक है? सो गेट इन टू द फील्ड्स विच आर प्रीरिक्विजिट्स फॉर बिग डेटा. जो बिग डेटा में उतरने के लिए जिन चीजों की जरूरत है, वहां पे आप अगर एंट्री मारोगे तो बिग डेटा में उतर जाओगे. एंड देयर इज अ हाई चांस कि
अगर लेट्स से उस डेजिग्नेशन के लिए कोई इंटरव्यू आता है एंड यू नो आपको स्काला पता है, आपको डेटा स्ट्रक्चर्स पता है एंड यू नो दी बेसिक्स ऑफ हडूप स्पार्क, ओवरऑल आपको इन्फॉर्मेशन है कि ये चीज क्या है, देन ऑल्सो देयर इज अ हाई चांस कि एज अ फ्रेशर ही आपको बिग डेटा डोमेन में एंट्री मिल जाएगी. ठीक है, for showing us the steps to move further with BDA. Now I would like Herschel Gate to ask his question. Hello sir, thank you so much. Sir, my question is for BDA, what is more preferable, Python or R? Okay, so for BDA, if you are comparing between Python and R, then I will suggest Python. However, there is one more language which I just mentioned for big data, which is going on right now. Uske around bahut hi zyada buzz chal raha hai and uske features bhi us layak hai ki wo jo language hai wo aage badhe, and the name of that language is Scala. So if you are good with Python, agar aapko Java and Python ke sath agar aap acche ho, then you can easily adapt Scala. तो एक बार उसके साइड में भी जरा सोचिएगा. सो इवन इफ यू नो स्काला एंड पाइथन, देन आल्सो इट्स वी कैन से मोर देन इनफ. आर जो है मोस्टली हम बोल सकते हैं कि एनालिटिकल साइड में यूज होता है, और पाइथन एंड स्काला इसमें हम डेटा इंजीनियरिंग के टास्क भी कर सकते हैं और एनालिटिक्स के टास्क भी कर सकते हैं. ठीक है, thank you sir for suggesting us the right option. Now I would like Sakshi Mankar to ask her question. Good evening sir. Good evening. So as some of us will be transitioning from non CSIT backgrounds to data analyst as freshers, how should we go about building our resumes for the same? Okay, so see, data analyst is again we can say a different profile. ठीक है, so today our discussion was around data engineer's profile. So if we talk about the data analyst's profile, then mostly you have to go for the exploratory data analysis or statistical कुछ analysis हमें करना पड़ता है. So in such scenarios रिज्यूम अगर आप बिल्ड कर रहे हो, देन फर्स्ट मैं कुछ वी कैन से वेबसाइट सजेस्ट करूंगा. देर इज वन वेबसाइट कॉल्ड kaggle.com. वहां से डाउनलोड सम डेटा सेट्स और ऑन द बेस ऑफ दैट आप कुछ मिनी प्रोजेक्ट्स वगैरह डेवलप करो अराउंड डेटा एनालिटिक्स. ठीक है, सो जस्ट सर्च फॉर एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस, और मतलब वो रहता है ना मीन मीडियन मोड स्टैंडर्ड डेविएशन एंड ऑल, सो उसके रिलेटेड भी थोड़ा सर्च करो और एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस वगैरह वो एक पार्ट जरा देख लो, और बिल्ड सम मिनी प्रोजेक्ट ऑन टॉप ऑफ दैट. एंड व्हेन यू आर गोइंग फॉर इंटरव्यूज, अगर आपको रिज्यूम वगैरह देना है एंड इफ योर बैकग्राउंड इज नॉट सीएसआईटी, कंप्यूटर साइंस या आईटी बैकग्राउंड नहीं है, बट स्टिल यू कैन से ओके दिस इज अ प्रोजेक्ट व्हिच आई हैव वर्कड ऑन, एंड देन दे विल आस्क यू ओके सो इफ यू हैव वर्कड विद दिस प्रोजेक्ट, इफ यू हैव डेवलप्ड दिस वन, देन टेल मी अबाउट दिस प्रोजेक्ट. So once the discussion revolves around project, then आप उनको काफी आसानी से बता सकते हो अगर आपने खुद ने वो प्रोजेक्ट किया है तो. ठीक है, और रिज्यूम में कोई चीजें मेंशन करनी है, कुछ चीजें जो आपको मेंशन करनी है, इफ यू आर गोइंग फॉर डेटा एनालिटिक्स देन पाइथन और आर शुड बी फाइन. आइदर गो विथ पाइथन, आइदर गो विथ आर, दैट्स योर चॉइस. मेरा प्रेफरेंस जो है इट इज फॉर पाइथन, तो उस साइड में आप जा सकते हो. सो रिज्यूम में पाइथन मेंशन करो या फिर आर मेंशन करो, प्लस स्टैटिस्टिक्स का आपको नॉलेज रखना पड़ता है, सो स्टैटिस्टिक्स रिलेटेड भी थोड़ी चीजें आप अपने रिज्यूम में ऐड करो. एंड मेक श्योर कि जो चीजें आप रिज्यूम में ऐड कर रहे हो उन चीजों पे अगर आपको कोई क्वेश्चन करता है देन यू शुड बी एबल टू आंसर. सो आपका ओवरऑल क्या बोलते हैं डिग्री वगैरह क्या है, उसके बाद आपके स्किल्स क्या है एंड विच आर द प्रोजेक्ट्स यू हैव वर्कड ऑन. सो ये वो जो टैब रहता है नीचे, उसमें हम क्या बोलते हैं उस प्रोजेक्ट को ऐड कर देना है, उसमें हम उस प्रोजेक्ट को दिखा के वी कैन से उसके अराउंड हम डिस्कशन को रिवॉल्व करवा सकते हैं. ठीक है, ओके सर, थैंक यू. थैंक यू सर फॉर शेयरिंग दिस इंफॉर्मेशन, बिकॉज इट वाज वेरी हेल्पफुल फॉर ऑल ऑफ अस. नाउ धर्मेंद्र प्रसाद हैज आस्क्ड वांट्स टू आस्क अ क्वेश्चन. ओके श्योर श्योर. गुड इवनिंग सर. गुड इवनिंग. गुड इवनिंग. So actually my question is
I am a beginner in this domain, and I heard lots of things about it, like data scientist and data science using machine learning and filtering the data. So as a beginner, how can I start the thing? Because all the things are new for me. Okay. So you want to start your career in data science, right? Yes, sir. Okay. So if you want to start your career in data science, तो यहाँ पे सबसे पहले start with the क्या बोलते हैं हम language. Because most of the times जब हम data की तरफ देखते हैं तो data के अंदर से क्या निकालना है और output कैसा दिखेगा हमें पता होता है, लेकिन we don't know the exact procedure और exact implementation part कि इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा. Right, and if you want to express that logic, you should be able to interact with the computer. And in order to interact with the computer, you must know some language. So, data science ki duniya mein, agar aap interact karna chahte ho, then there are a few languages. Python to kafi dominant hai. There is one more language called Julia. So, uspe bhi kaam chal raha hai. So, first, in languages ko aap adapt kijiyega shuruaat mein. एंड ये जब हो जाता है देन मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स किस तरीके से काम करते हैं वो देखना है. एंड स्टार्ट विद द वेरी बेसिक बिकॉज एज यू मेंशन दैट यू आर अ बिगिनर, सो व्हेन यू विल गो फॉर जॉब इंटरव्यूज तो उनके दिमाग में भी ऐसा कुछ नहीं रहेगा कि ये भाई कोई मतलब कोई रोबो वगैरह बना के AI का कोई बड़ा एप्लीकेशन बना के अपने सामने रखेगा. सो व्हाट हैपेंस इज व्हेन वी लुक एट दीज फील्ड्स data science or data engineering or artificial intelligence, machine learning, what we think about is this is a very huge thing and ye jo cheez hai iske liye to matlab kya bolte hai ye pehli baat to mere bas ki nahi hai aur second thing which we feel apne ko jo feel hota hai second cheez wo ye rehta hai ki yaar iske liye to bahut papad belne padenge. Right, बट ये जो चीज है अभी डेटा साइंस का भी है, जो लोग डेटा साइंस के डोमेन में आज काम कर रहे हैं व्हाट डू यू थिंक उनको सारी चीजें थोड़ी आती है. दिस इज अ कॉन्स्टेंट लर्निंग प्रोसेस. वन थिंग यू हैव टू मेक श्योर इज यू आर कॉन्स्टेंटली लर्निंग. एंड लेट्स से अगर मैं आपको सवाल पूछता हूँ कि ओके 5 मल्टीप्लाइड बाय 2 डिवाइडेड बाय 17 मल्टीप्लाइड बाय 197 कितना होता है, बोल सकते हो एक सेकेंड में? नहीं सर. नहीं, लेकिन अगर मैं आपको बोलता हूँ आप बोलो 4 + 6 कितना होता है? 10. So you are confident with this much amount of mathematics right now. जो कि मैं भी हूँ, so it's not something to brag about. मैं भी उतना ही कर सकता हूँ. जो मैंने सवाल पूछा मैं खुद भी उसका जवाब नहीं दे सकता. So mathematics में in we can say in current scenario अपना एक certain capacity है, अपना एक certain expertise है. एंड अपने जो एक्सपीरियंस एंड कैपेसिटी एक्सपर्टीज उसके बेस पे हम जवाब देते हैं, कोई भी उसके बेस पे हम डिसीजन लेते हैं. सो व्हेन वी थिंक अबाउट डेटा साइंस ग्रेजुअली यू हैव टू पॉलिश योर स्किल्स, ग्रेजुअली यू हैव टू कीप लर्निंग. सो आप सीखते रहोगे, आप बढ़ते रहोगे तो काफ़ी मजा आएगा. एंड कभी जिंदगी में आप ऐसा चीज़ नहीं बोल पाओगे कि नहीं इस चीज़ को मैंने पूरी तरह से सीख लिया, अब इसमें ऐसा कुछ बचा है नहीं जो मुझे पता नहीं है. राइट, कुछ ना कोई तो चीज निकल के आएगी, कोई ना कोई वे रहेगा जो शायद हमें पता ना हो. ठीक है, सो जस्ट कीप लर्निंग एंड स्टार्ट विद वी कैन से समथिंग जिसके साथ आप खुद कंफर्टेबल हो. ठीक है, एकदम ही कॉम्प्लेक्स में मत घुसिएगा और एकदम भी बेसिक में मत घुसिएगा. सर एक्चुअली चीज क्या हो रही है ना कि जैसे अच्छा डोमेन तो पता चले कि ये सीखना है, बट जैसे उसे कुछ वीडियोस देख रहा हूँ, उसके ट्यूटोरियल्स कुछ देख रहा हूँ, तो उसमें मतलब कुछ कॉम्प्लेक्स चीज हो रही है तो मतलब ऐसा कॉन्फिडेंस टाइप नहीं आ रहा है कि हाँ मतलब हाँ ऐसा कुछ हो रहा है कि कुछ समझ में आ रहा है पर्टिकुलर या फिर कुछ इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ मैं. यस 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 यस. एक्चुअली मैं बोलता हूँ कि ये जो चीजें होती है से ओवरऑल बुक्स की या फिर ट्यूटोरियल्स की अगर हम बात करें तो सीन ऐसा होता है कि इसमें कुछ कॉम्प्लेक्स टर्मिनोलॉजी अगर आ जाती है कि भाई एग्जैक्टली ये है क्या, वो हम देख के डर जाते हैं. सो ये चीज होती है, ये मेरे साथ भी हुआ है, मैं अभी भी सीखता हूँ, अभी भी मैं खुद भी वीडियो ट्यूटोरियल्स वगैरह फॉलो करता हूँ, खुद भी मैं बुक्स वगैरह पढ़ता हूँ, तो आज भी इन चीजों का डर लगता है. लेकिन सीन ऐसा है कि दैट्स व्हाई आई सेड कि हम जितने चीज के साथ कंफर्टेबल है, आई एम कंफर्टेबल विद दिस मच अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन राइट नाउ, सो इतना है तो इतना हम करेंगे, इतना एक बार अडेप्ट हो गया देन वी विल मूव टू नेक्स्ट स्टेप.
फिर अपना स्कोप बढ़ गया, फिर हमने कुछ अडेप्ट किया, देन वी विल मूव टू नेक्स्ट स्टेप. सो ऐसे स्टेप बाय स्टेप करके हमें आगे चलते जाना है. सो दिस इज अ कॉन्स्टेंट लर्निंग प्रोसेस. वंस यू आर डन विद दिस प्रोसेस, एक डिपेंडिंग अपॉन यू आर ग्रास्पिंग, एक 6 to 8 months का अगर हमें लेट्स से टाइम फ्रेम कंसिडर करते हैं, देन एक एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम है एंड एक सर्टन अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन जो है, नॉलेज जो है, वो आपको डेफिनेटली इतने टाइम में आ जाएगा. ठीक है? यस सर. या थैंक यू सो मच सर. या वेलकम. थैंक यू सर. नाउ आई वुड लाइक दिशा साल्वा टू आस्क हर क्वेश्चन. सर, एज यू सेड दैट पाइथन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर डेटा साइंस, इट इज अ बेस बेसिकली. सो सर, कैन यू जस्ट suggest us a good sites to learn Python, because as you okay. said, it is a base. Okay. So HackerRank is one website जहाँ पे आप directly we can say practical वगैरह करके इस चीज को सीख सकते हो. And the learning method which I follow is I follow books. Books. So yeah. So hardest way to learn Python, there is one book. Learn Python the hardest way. So, okay. Python 3 का बुक है एंड Python 2 का भी आपको मिल जाएगा. उसमें डेली सिर्फ दो एक्सरसाइजेस करना है एंड उन्होंने एक्सरसाइज की मदद से Python को सिखाया है स्टेप बाय स्टेप. सो फर्स्ट लर्न दैट थिंग, ये वो वाला चीज एक बार आप सीख लो. उसके बाद देयर इज ऑल्सो वन बुक जो लेट्स से ये डेटा साइंस के साइड में जाने के लिए वो बुक है जिसमें NumPy, Pandas एंड ऑल वो सारी चीजें हैं. सो आई एम नॉट रिकॉलिंग एग्जैक्ट नेम ऑफ दैट बुक, लेकिन आई विल शेयर इट विद द कमिटी. जो बुक है उसका नाम मैं शेयर कर दूंगा. या प्लीज सर. या श्योर श्योर. सो फॉलो दीज टू बुक्स, इनमें आपको सारा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा और आप बस यूट्यूब से कोई वीडियोस है कि अच्छा यूट्यूब से कोई चैनल है लाइक फ्री ऑफ कॉस्ट ऑन पाइथन और YouTube पे एक स्टैटक्वेस्ट बोल के एक चैनल है मेरे अंदाजे से, जो मतलब मेरे फ्रेंड ने मुझे रिकमेंड किया था व्हेन आई वाज लर्निंग. So, sir, can you share the name with the committee also? Yes. मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ. Yeah. Okay. Cool. ठीक है. Yeah. Thank you, sir. So ये वाला एक चैनल है और सिर्फ Python के लिए मुझे पता नहीं, लेकिन डेटा साइंस से रिलेटेड काफी अच्छा कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलेगा. Okay. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Now I would like Karan Gupta to ask his question. Sure. हेलो सर, लाइक अभी राइट नाउ एआई एंड मशीन लर्निंग में इतना एडवांसमेंट हो रहा है, तो सर देयर मे बी अ फ्यूचर वेयर डेटा एनालिसिस का लाइक डेटा साइंटिस्ट का जॉब कम हो जाएगा, तो व्हाट डू यू थिंक लाइक वैसा होगा एंड अभी से कितना टाइम होगा वो टाइम. ओके मेरा को तो अगर इस पे आप मेरा ओपिनियन पूछो कि लेट्स से पहली बात तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में एग्जैक्टली क्या हो रहा है इसके अराउंड काफी कंफ्यूजन है, राइट. सो इफ यू थिंक अबाउट रिलेटेड से अभी जो एकेडमिक्स में चलता है एंड जब भी ओवरऑल हम चीजें देखते हैं, सो व्हेन इट कम्स टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग वगैरह सिखाया जाता है. एंड व्हेन यू टॉक अबाउट डेटा साइंस, तो डेटा साइंस में थोड़ा ये वाला पार्ट भी आ जाता है, मशीन लर्निंग का वगैरह पार्ट भी आ जाता है. सो इन फ्यूचर पहली बात तो सी डेटा साइंस डेटा साइंटिस्ट का जॉब वी कैन से तब तक चलेगा, मतलब ऊपर नीचे होता रहेगा, लेकिन तब तक चलेगा जब तक हमें प्रोडक्ट के इंसाइट्स की जरूरत पड़ेगी. सो एज लॉन्ग एज वी नीड द इंसाइट्स ऑफ द प्रोडक्ट, हमें डेटा साइंटिस्ट की जरूरत पड़ेगी. हाँ, लेकिन अगर कोई इस तरीके का एप्लीकेशन डेवलप करता है कि एआई की मदद से वगैरह कि भाई नहीं ठीक है डेटा साइंस ऑटोमेटिकली वो हो जाता है चीज, फिर भी मुझे लगता है कि उसे मॉनिटर करने के लिए जो लोग रहेंगे दे शुड बी वेरी गुड विद डेटा एंड दे शुड बी वेरी गुड विद एनालिटिक्स एंड मशीन लर्निंग ओवरऑल चीज. तो अगर इन फ्यूचर ये वी कैन से खत्म भी हो जाता है, लेट्स से अज्यूम करते हैं कि ये खत्म हो गया, ऐसी कोई चीज ही नहीं बची, लेकिन इसके एक स्टेप ऊपर की जो चीज आएगी उसमें भी यही लोग रहेंगे, बिकॉज इट विल बी वेरी इजी फॉर देम टू ट्रांजिट टू द नेक्स्ट लेवल. ओके. या सर, थैंक यू सर. या वेलकम. थैंक
Thank you so much, sir, for your wonderful response on all the questions asked by the participants. Now we are definitely at a better position to understand BDA and how to make a right choice about it. Now I would like to request the chairperson of IETE, Ms. Janvi, to deliver a vote of thanks on the behalf of the entire team. Good evening all. Hope you all had a great time today. Firstly, I would like to thank Mr. Sandeep Patil sir for taking time out of his schedule and sharing his valuable knowledge with us. We were able to see big data in a way we have never seen before, and I'm sure many of us want to invest their career and explore their career in it now. So again, I would also like to thank our IETE convener, Surendra Sutar sir, to be with us for the webinar today. Thank you so much, sir, for your valuable presence. And thirdly, I like to thank the entire team of IETE who had put all the time and effort for this, to make this webinar a grand success. It gives me an immense pleasure to be a part of such wonderful team. Also, I would like to thank all the participants to be so interactive and lively. Wishing you all a very warm and productive evening. Thank you. Okay, you can leave now. Yes. क्या बोलते हैं? बाद में कभी मिलेंगे. Okay. Okay, चलो सूरज भाई वेलकम वेलकम. थैंक यू सर. चलो वेलकम.